શકે. ઓકે ઓકે ઓકે, અનમ્યુટ આપણે આપની રીતે કરવું પડે. હવે તમે મ્યુટ છો, તમે મ્યુટ છો, તમે નથી સંભળાતા સર. આતિ સાહેબ આપ નથી સંભળાતા. લક્કડ સાહેબ આપ પ્રેઝન્ટ ન કરો. ઘનશ્યામ લક્કડ, પ્રેઝન્ટેશન નું બટન કોઈ પ્લીઝ ન ક્લિક કરે. ગુડ મોર્નિંગ એવરીવન, ગુડ મોર્નિંગ. હેલો, ગુડ મોર્નિંગ. ગુડ મોર્નિંગ. ઓકે, ઓલ પાર્ટિસિપન્ટ પ્લીઝ રિક્વેસ્ટ યોર માઇક, કીપ યોર માઇક સાયલેન્ટ મોડ પ્લીઝ. Now I am starting our webinar. Not scare presentation, please. Participant, not present. Your good morning. Okay. Bhavnagar Keravadi Mandal Sanchalit LR Vadiya Arts and PR Mehta Commerce College Bhavnagar, affiliated to Maharaja Krishna Kumar Singhji Bhavnagar University, Bhavnagar, organized national webinar on education and employment challenges under post-COVID-19. Chief guest of this webinar is Dr. Maipat C. Chavda sir, resource person Dr. Rohit Shukla sir, and Dr. તુષાર આથી સર, પ્રિન્સિપાલ શર્મા સર, ઓલ સ્ટાફ મેમ્બર્સ ડોક્ટર દિલીપ બારટ સર, ડોક્ટર જય બદિયાણી સર, એન્ડ ઓલ ઓનલાઈન જોઈન્ટ એકેડેમિશિયન્સ, રિસર્ચર્સ, સ્ટુડન્ટ્સ એન્ડ અધર પાર્ટિસિપન્ટ્સ, આઈ હાર્ટલી વેલકમ યુ ઓલ. COVID-19 હેઝ ચેન્જ economical as well as political scenario world over. In this context, we shall discuss two areas that will have served effect, namely employment and education. I am glad to announce that we'll have two amendments. Eminent retired professor as keynote speaker who have written many articles and columns in newspaper and magazine related to this topic. Now I request Principal Dr. Sharma sir to welcome webinar chief guest speaker and to introduce him briefly. Welcome Sharma sir. Good morning to all of you. Hello and good morning everybody. Myself Principal S.P. Sharma, affiliated to Allahabad Arts and Mehta Commerce College. We are fall under Bhavnagar University, Maharaja Krishna Kumar Singh Bhavnagar University. All participants, you are welcome to join this webinar. We have nearly 1000 registration and we are live on now on YouTube, on Facebook, as well as on Google Meet. Friends, I have been given responsibility to welcome all our guests and our speaker. I will start with our chief guest, Dr. Maipat C. Chavda, who is principal as LD Arts College and presently vice chancellor of Maharaja Krishna Kumar Singhji Bhavnagar University. Sir, I welcome you on behalf of Vadiya Arts and Mehta Commerce College staff and noon teaching staff, Bhavnagar. I also welcome Dr. Rohit Shukla, who has nearly 50 years of experience as a teacher, as a researcher, and as a writer on different kind of topics related to the economics. He retired as a professor in Sardar Patel Institutes of Economic and Social Research Science. He also
founder editor of Abhidrashti, a magazine which has been published from Ahmedabad. Sir, I welcome you on behalf of Valiya Arts and Mehta Commerce College. Dr. Tukar Hathi, one of my best friend, has also joined as a second, will also handle second technical session. He has nearly 40 years of experience as a teacher, and he is a lifetime teacher and has worked as associate professor in economic department of Kutch University. Apart from that, he has several PhD students and has also taught at BCom level, BA level, MA level, MCom level, MSW level, MBA level, and many other courses. He has also guided many students. On behalf of Valiya Arts and Mehta Commerce College, I welcome you, sir. Apart from that thing, we have Dr. Dilip Barad, Dr. Jay Badiani. Both of them are associated with MK Bhavnagar University, and both have given us tremendous support. Without their support, this webinar would have not been possible. I welcome both of you, sir. Apart from that thing, from our college, Dr. Rajesh Shosha, who is coordinator, Vidvikant, who is also coordinator, Hiren Bhai, Dilip Bhai, these all people have supported me like anything. On behalf of myself, I welcome them all. Apart from that thing, we had non-technical staff over here, Samir Bhai Joshi and Vaibhav Mehta, both have supported me, and I welcome them also. Apart from that thing, deputy principal of my college, Ajanta Ben Gohil, is also live now. I welcome her also on this webinar. All participants, nearly 900 participants are there. I welcome them again. With that, I'm just going to conclude. Welcome to all of you. Thank you, friends. Thanks a lot, sir, for welcome chief guest and today speakers. Now I am giving brief introduction of Rohit Shukla, sir, who will deliver his speech. Dr. Rohit Shukla, sir, was selected as a national scholar by the Government of India and Austria for studies in Vienna University. 1966, he ex-member State Planning Commission, ex-honorary director, Academic Staff College, Gujarat University, faculty in charge, disaster management, consultant, WHO, FAO, World Bank, Government of India, etc. He worked as a professor of economics, Sardar Patel Institute of Economics and Social Research, Ahmedabad, for 27 years. His total teaching and research experience is over 54 years. Currently, the president, Seva Education, Gujarat Unit and Drashti Foundation, which publish Abhidrashti, a journal for college and university teachers. Professor Rohit Shukla is former professor of Gujarat Vidyapit, Ahmedabad. He guides UPSC candidate at SPIPA. Since 1992, he is currently president of Gujarat Economic Association. Since 2011, he writes regular columns in Sandesh, Financial Express, Naya Mark, Nirikshak, Bhumiputra, Navneet Samarpan, etc. With this introduction, I request Dr. Shukla sir to start first session. Welcome, sir. Thank you. I really thank all of you, particularly Principal Dr. Sharma. Maipat Singh ji is also there. My friend Dr. Tushar Hathi.
and all the team members who have taken great efforts in organizing this wonderful webinar. I was told that we are to conduct this in Gujarati, but please tell me if I have to speak in English, I will continue that way. Is it fine if I talk in English, or do you want me to talk in Gujarati? Can someone please tell me? Apne Gujarati mein rakhishu ki English? Hindi or English? You can have a mixture of language of English and Hindi because there are so many participants which are outside of Gujarat too. Okay, fine. I'm quite happy. We will do that. Now let us straightway come to the main topic. The problem before us is that of the great pandemic, which is called COVID-19 or coronavirus. The world has hardly seen anything of this type before. We are told that in 1918 we had a pandemic, and it was called Spanish flu, where many people died, and because of that the census that was undertaken in 1921 for the first time showed that the population had really decreased. All the years the population was going up, but 1921 was considered to be a great divide because so many people had died. Abhi apni samasya ye hai ki ye jo apne samne aa raha hai, ye jo apna apne samne jo mahamari hai, usko hum kaise dekhte hain, kyunki hame teen baaton par dhyan dena hai. Ek baat to apni ye hai ki COVID ki samasya kya hai. Only a relevant part we will look into, because we don't want to examine the whole medical and other things. वो अपने लिए काम की बात नहीं है. दूसरी बात यह है कि शिक्षा के उसके ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा, उसके लिए हम क्या करेंगे. और तीसरी बात है रोजगारी, एम्प्लॉयमेंट. तो मेरा ख्याल है कि मैं इन तीन हिस्सों में बांट कर इसको देखने की कुछ कोशिश करूंगा. सबसे पहली बात तो यह है कि ये महामारी जो है वो कब तक अपने साथ रहने वाली है. Everybody is worried, how long is it going to last? That is one part. Second, how much or what size of population would be engulfed into it? What size of population would be affected? अब ये दो बहुत ही अहम सवाल है. पहली बात तो जो है कि ये कब तक अपने साथ रहेगी. कुछ लोग कहते हैं कि till we find out something called in a sort of vaccine to affect or to control this pandemic. The director of WHO himself has said that finding out the vaccine will at least take 1.5 years. And suppose we find out the vaccine, then after also it will not be easy to vaccinate each and everybody in the world. And unless it is done, the disease will not be controlled. So first of all, finding out the vaccine and then effectively using it for entire population of the world will be a matter of years. Dusri baat ye hai ki isko hum kehte hain ki ek sort of herd ki immunity hoti hai. Wo kya hai? अगर हम कुछ बात कर सके तो ये महामारी कहाँ तक फैल सकती है, उसको हर्ड इम्यूनिटी कहते हैं. तो हर्ड इम्यूनिटी जो है अपनी, वो कहते हैं लोग जो एक्सपर्ट्स है, वो उनका बताना है कि हर्ड इम्यूनिटी विल इन्वॉल्व समथिंग लाइक 80% ऑफ द पॉपुलेशन. व्हेन एज मेनी एज 80% ऑफ द पीपल ऑफ दिस कंट्री और फॉर दैट मैटर एंटायर वर्ल्ड इज अफेक्टेड. In fact, they are under this mahamari, this pandemic. Only then the bodies will start developing their own immunity system. This is what the opinion of the doctors give us. Now, in both cases, you will see that the disease and the pandemic is going to be there with us for long. And we cannot say that we will not do anything
or we will have a complete lockdown of the system till the disease disappears. अब ये होने वाला नहीं है. डिसीज है, उसको कंट्रोल करना है. इसके लिए जो भी कदम जरूरी है वो सरकार उठाएगी और हम कहेंगे कि ईश्वर की भी सहायता मिली है, बहुत जरूरी है. तो इसकी वजह से कुछ ना कुछ कंट्रोल अगर हम ला सके तो बहुत ही अच्छी बात है. मगर जब तक ये कंट्रोल नहीं आता है तब तक इस परिस्थिति के साथ हमें जीना पड़ेगा, ये महामारी के साथ हमें जीना पड़ेगा. तो उस महामारी के चलते हुए राइट फ्रॉम प्राइमरी और प्री प्राइमरी एजुकेशन टू दी कॉलेज एंड यूनिवर्सिटी एजुकेशन हम कैसे ऑर्गेनाइज करेंगे, इस बात का हमें ठीक से अंदाजा लगा देना चाहिए. इसके लिए हमें दूसरा जो मेरा पॉइंट है वो समझना चाहिए एजुकेशन के बारे में. हम जब एजुकेशन एक शब्द यूज करते हैं तो उसके भीतर कई और मायने हैं, उनको छोड़ देते हैं, अक्सर छोड़ देते हैं, वो इम्प्लिसिट हम मान लेते हैं. जैसे कि एजुकेशन और लर्निंग के बीच में क्या डिफरेंस है, एजुकेशन के साथ साथ सोशलाइजेशन क्या होता है, एजुकेशन के साथ साथ जो पर्सनालिटी डेवलपमेंट है, जो इमोशनल डेवलपमेंट है, उसका क्या है? तो हम जब एजुकेशन के लिए किसी को भी स्कूल्स में भर्ती करते हैं और धीरे धीरे पास होता होता विद द गिवन ड्रॉप आउट रेट जब तक वो यूनिवर्सिटी तक पहुंचते हैं तब तक वो एक छोटे बच्चे में से बड़े इंसान भी बन जाते हैं. तो उनके लिए सिर्फ ये जरूरी नहीं है कि आप सिर्फ किताबी ज्ञान दो उनको. किताबी ज्ञान बिल्कुल जरूरी है, उसके कोई सानी नहीं है, हम ये नहीं कहेंगे कि जरूरी नहीं है, बिल्कुल जरूरी है. मगर उसके साथ साथ इमोशनल डेवलपमेंट, आईक्यू के साथ साथ जिसको ईक्यू कहते हैं, उसका भी डेवलपमेंट उतना ही जरूरी है. तो जब छोटा बच्चा होता है उसको हम प्ले ग्रुप में दाखिल करवाते हैं तो वहां पर हम सोशल डिस्टेंसिंग कैसे करेंगे? अब वहां पर तो बच्चे एक दूसरे से घुल मिल जाते हैं तो वहां पर ये महामारी आगे नहीं बढ़ेगी. उसी तरह के कई समस्याएं हमारे साथ हैं. हम ये कह सकते हैं कि राइट अप टू द लेवल ऑफ 8th or 9th स्टैंडर्ड देयर वुड बी प्रॉब्लम्स ऑफ अ डिफरेंट टाइप. मगर जैसे ही बच्चा 10वीं 11वीं 12वीं श्रेणी में आता है, वो कक्षा में आता है, तब से उसका नजरिया बदल जाता है. हम ये कहते हैं कि उसको देन आफ्टर द चाइल्ड हैज टू थिंक ऑफ द करियर ऑफ द लाइफ अहेड. अब जब करियर बनाने की बात आती है तो बड़ा सीरियस एजुकेशन उसके लिए शुरू हो जाता है. उसके साथ मगिंग भी होता है, मेमोराइजिंग होता है, ट्यूशन क्लासेस होते हैं और इस तरह से उसकी पढ़ाई होती है. अब वो पहले की जो अवस्था थी शिक्षा की, उसमें पर्सनालिटी डेवलपमेंट, इमोशनल डेवलपमेंट, इमोशनल सपोर्ट, ये सब बातें के साथ साथ उसके साथ भी पढ़ाई होती थी. मगर 10वीं 11वीं और 12वीं में वो सब बातें छूट जाती है और बहुत ही ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन आ जाता है उनकी करियर डेवलपमेंट के ऊपर. पेरेंट्स भी बड़े तंग हो जाते हैं, ट्यूशन क्लासेस में रखते हैं, उसके पीछे पड़ जाते हैं. अब 12वीं में से पास होने के बाद जो बच्चा आता है वो कॉलेजेस में आर्ट्स कॉमर्स साइंस, ये तीन तो अपनी है ही मेन ब्रांचेस, फिर मेडिकल है, टेक्निकल एजुकेशन है, यूनिवर्सिटी में आगे भी बढ़ना होता है, पीजी टीचिंग होता है, उसके साथ साथ आर्ट्स जैसे और ह्यूमैनिटीज में एमफिल और पीएचडी होता है. अब ये जो ज्यादातर आर्ट्स कॉमर्स साइंस की जो समस्या है उसमें एक बड़ी मुश्किल की बात है. कैसे भी समझो, सरकारों के मन में ऐसा आ गया है कि अध्यापक के ऊपर जितना हो सके उतना बोझा डाल दो. ये मैं बड़ी सावधानी से कहता हूं, ये कोई ऐसा वैसा रिमार्क मैं नहीं कर रहा हूं. आप देखिए एक एक क्लास में कितने छात्र बिठाए जाते हैं. आप आर्ट्स का, कॉमर्स का, साइंस का वर्गखंड देख लीजिए, कभी कभी तो उसमें 100, 125, 150 तक बच्चे बैठते हैं. अब उसमें सोशल डिस्टेंसिंग आप कैसे करेंगे? अगर आप सोशल डिस्टेंसिंग करेंगे तो एक क्लास में 30 या 40 से ज्यादा बच्चों को बैठा नहीं सकते हो. अगर सोशल डिस्टेंसिंग नहीं करते हो तो ये तो सुपर स्प्रेडर हो जाएगी आपकी कॉलेज. जैसे कि सब्जी वाला एक सुपर स्प्रेडर है,
उसी तरह कॉलेज भी सुपर स्प्रेडर हो जाएगी। तो ये जरूरी होगा कि हम एक बेंच पर सिर्फ एक छात्र को बिठाएं, मतलब पूरे क्लास में 30 या 40 छात्र बैठेंगे। उसका आगे का दौर क्या होगा? उसका मतलब ये होगा कि आज जो 120 का क्लास है वो उसके चार क्लासेस करने पड़ेंगे। उसका मतलब ये हुआ कि आपको न सिर्फ फिजिकल क्लासरूम्स चाहिए ज्यादा संख्या में, मगर आपको ज्यादा टीचर्स भी चाहिए। कम से कम चार गुना टीचर्स आपको चाहिए। अगर आप चार गुना टीचर्स की भर्ती नहीं करते हैं, उनको आप जॉब्स नहीं देते हैं, तो ये व्यवस्था ठप हो सकती है, बड़ी मुश्किल हो जाएगी। मैं ये नहीं कहता हूं कि ये ही सिर्फ एक व्यवस्था है, दूसरी भी है, उसकी मैं बात करूंगा, मगर ये जो प्रेजेंट सिस्टम है उसको उसी तरह से चलाने के लिए आपको बहुत ज्यादा क्लासरूम्स चाहिए, मतलब फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर समझ लो, उसके साथ साथ बहुत सारे टीचर्स भी चाहिए। अगर सरकार ये नहीं कर सकती है तो और कोई रास्ते निकालने पड़ेंगे। दूसरी बात यह है कि साइंस में लेबोरेटरी भी चाहिए, और लेबोरेटरी में भी जो सोशल डिस्टेंसिंग है वो तो करना ही पड़ेगा। उसके साथ साथ आपको ये भी चाहिए कि इंजीनियरिंग या मेडिकल की जो व्यवस्था है उसमें भी आपके पास सोशल डिस्टेंसिंग बना रहे। अब ये जो बात हुई वो तो स्टेटस को की है, आप जो अभी पढ़ाते हैं वो ही पढ़ाते रहो, और ये जो मुश्किल है उस मुश्किल को 2-5 साल जब तक ये चलता है तब तक वैसे के वैसे संभाल के आप निकल जाओ। मगर अभी अभी हमारी हमारे देश की राष्ट्रीय शिक्षा नीति घोषित हुई है, अब उस शिक्षा नीति के आधार से आप चले और उसके जो उद्देश्य है उनको देखें, तो ये जरूरी होगा कि हमें शिक्षा में गुणवत्ता के सुधार की दिशा में भी देखना पड़ेगा, जो कि हम पहले करते थे एकेडमिक स्टाफ कॉलेज के जरिए। स्टाफ डेवलपमेंट का काम हुआ है काफी कुछ, मगर ये दोनों बातों को अब साथ साथ चलानी होगी। हम ये नहीं कह सकेंगे कि भाई जब तक ये कोविड का प्रॉब्लम पूरा नहीं होता है तब तक हम क्वालिटी इंप्रूवमेंट नहीं करेंगे। तो यू हैव टू राइड ऑन बोथ द हॉर्सेस साइमल्टेनियसली, मतलब ये हुआ कि आपको गुणवत्ता में भी सुधार करना है और ये जो कोविड की परिस्थिति हुई वो भी खड़ी हुई है उसको भी उसका भी हल ढूंढ निकालना है। साइंस कॉलेज में आपको जैसे लेबोरेटरी की समस्या होती है उसको एक एक मिसाल के तौर पर देखे तो यहाँ सूरत में ये रत्न कलाकार होते हैं, डायमंड पॉलिशिंग वगैरह का काम करते हैं, उसके लिए एक उनकी घंटी होती है, राउंड घूमती रहती है एमरी के पत्थर से, और उसकी चारों ओर 4-5 या कभी कभी 6 कारीगर बैठते रहते थे। अब एक घंटी पर एक ही बैठता है, उसका मतलब ये हुआ कि अब डायमंड कटिंग एंड पॉलिशिंग की कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ गई, क्योंकि पहले जो 6 लोगों को बिठाकर काम करते थे जो फिक्स्ड कैपिटल थी वो फिक्स्ड कैपिटल का यूज करने के लिए अब सिर्फ एक ही कारीगर को कलाकार को बिठाना पड़ेगा। उसी तरह से अपने शिक्षा में भी होगा कि आप जो अध्यापक को रखते हैं उस अध्यापक के जरिए आप कितने क्लास लेंगे। हमारा जो गुजरात में जो व्यवस्था है उसमें 18 लेक्चर्स है पर वीक, जिसको हम वर्कलोड कहते हैं। आई डोंट नो वेदर दिस इज अ गुड वर्ड और नॉट, उसको लोड क्यों कहते हैं, मगर ये छोड़ो ये बात है, क्योंकि बाबू लोग जब डिसीजंस लेते हैं तो उनके मन में शिक्षा के बारे में कुछ कम ख्याल आते हैं और ये लोड और अनलोड ऐसी बातें वो करते हैं। हमें तो ये पसंद नहीं है, क्योंकि हम टीचर्स को पढ़ाने की बात को लोड क्यों कहते हैं, मैं कहता हूँ वहां से झगड़ा। फिर भी ठीक है, छोटी बात है, उसको छोड़ देते। ये वर्कलोड की जो बात है उसको कहां तक बढ़ाएंगे? अगर आपको एक ही कॉलेज में उसी बिल्डिंग में सभी क्लासेस लेने हैं तो सुबह 7 से शुरू करके रात को 11-12 बजे तक कॉलेज चलानी पड़ेगी। दूसरा, आपको इंफ्रास्ट्रक्चर ये भी चाहिएगा कि हर एक क्लासरूम के बाहर या उसकी जो कॉमन ग्राउंड हो वहां पर हर जगह पर आपको हैंड वॉशिंग के लिए सब रखना पड़ेगा, वो पानी भी ठीक से निकल जाए, गटर में चला जाए, ड्रेनेज में चला जाए, उसका ख्याल रखना पड़ेगा।
एक क्लास पूरा होने के तुरंत बाद पूरे कमरे को सैनिटाइज भी करना पड़ेगा। ये सब अगर नहीं करेंगे तो बहुत बड़ी समस्या होगी। अच्छा, दूसरा जो विकल्प मेरे मन में आया है वो ये है कि सन 1980 के बाद से यूजीसी के मन में एक ख्याल आया था, वो कहते थे उसको कंट्री वाइड क्लासरूम। तो कंट्री वाइड क्लासरूम में कई जगह पर वीडियो प्रोग्राम्स बनाए गए थे, गुजरात यूनिवर्सिटी में काफी वीडियो प्रोग्राम्स ऐसे बने थे, उसके इकोनॉमिक्स में कुछ बने थे, उसमें कुछ हिस्सा लेने का मुझे भी सौभाग्य मिला था। अब ऐसे प्रोग्राम्स को दूरदर्शन के जरिए टेलीकास्ट किए जाते थे और पूरे देश में बच्चे उससे पढ़ा करते थे। तो अगर आपको सोशल डिस्टेंसिंग रखना है और पढ़ाई करानी है तो कंट्री वाइड क्लासरूम तरीके उसका उसके हिसाब से जो चल सके ऐसा एक जरिया अपने पास है। दूसरी बात यह है कि अपने पास उसके बाद 80 के दशक के बाद हमने एक तो इंदिरा गांधी ओपन यूनिवर्सिटी शुरू की और गुजरात में बाबा साहेब आम्बेडकर जी के नाम से भी अपनी एक यूनिवर्सिटी चलती है। तो ये भी हो सकता है कि इंस्टेड ऑफ कमिंग टू द ट्रेडिशनल कॉलेजेस नाउ द स्टूडेंट शुड एनरोल देमसेल्व्स फॉर सच यूनिवर्सिटीज विच प्रोवाइड डिस्टेंस एजुकेशन। अब डिस्टेंस एजुकेशन में फायदा ये है कि किसी को किसी से मिलना नहीं है तो सुपर स्प्रेडर की समस्या उसमें रहती नहीं है। मगर उसमें एक दूसरी समस्या है, जैसे कि हम कहते हैं कि आज के जमाने में नोट में ये जो सब चलता है, पहले नोट से चलता था अब नेट से चलता है। ऐसा नहीं है कि हमारे पहले वाले टीचर्स सब बहुत ही अच्छे थे, बढ़िया थे, मैं उनकी कोई टीका नहीं करता हूं, लेकिन ये भी होता था कि टीचर्स क्लासरूम में नोट्स लिखवा दिया करते, वो कोई अच्छा तरीका तो नहीं था, मगर ये एक प्रणाली बन गई। उसकी जगह अब हमारे पास नेट आ गई है, नोट की जगह नेट, मगर नेट में से भी बच्चा क्या सीखेगा, उसके पास परसेप्शन क्या है, उसके पास कुछ सोचने की क्षमता तो नहीं है। तो सोचना, विचारना जिसको कहते हैं, कुछ अनुभव करना, कुछ आगे बढ़ना, कुछ एनालाइज करना, कुछ परसीव करना, ये सब जो बातें हैं वो नेट के ज्ञान से नहीं मिलेगी। आपको विकिपीडिया में एक आर्टिकल मिल जाएगा, आपको गूगल से सारी चीजें मिल सकती है, लेकिन जो चाहिए वो ये है कि वो स्टूडेंट धीरे धीरे अपने आप सोचने लगे, अपने आप क्वेश्चन करने लगे। जैसे कि अपने शास्त्रों में कहा गया है कि अथतो ब्रह्म जिज्ञासा, या तो तद्विधि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवये, हम जो विद्या प्राप्त करते हैं वो परिप्रश्न से करते हैं। तो क्लासरूम में होता था कि थोड़ा सा भी आई कांटेक्ट रहता था। अब अगर ओपन यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं तो कोई आई कांटेक्ट नहीं रहता, तो वो क्या करेगा, आई कांटेक्ट के बिना पढ़ना बड़ा मुश्किल है। कुछ तो ऐसी चीजें हैं ह्यूमन नेचर में कि हम चाहते हैं कि हम किसी से मिले, किसी से बात करें। अभी जैसे मैं बोल रहा हूं, मुझे मालूम नहीं कि कौन कौन मेरी ओर देख रहे हैं, कैसे देख रहे हैं, उनके मन में क्या प्रतिभा हो रहे हैं, मुझे कुछ मालूम नहीं। अगर ऐसा मालूम होता है तो बोलने की बात और तरीका कुछ बदल भी जाता है, कुछ आत्मीय ज्यादा हो जाते हैं। तो ये जो तरीका है कि हम नेट के द्वारा सीखेंगे उसकी लिमिटेशन है। फायदे भी हैं, बहुत सारे फायदे हैं, बट इट ऑल्सो हैज मेनी लिमिटेशंस एंड वी हैव टू कॉम्प्रोमाइज बिटवीन दीज टू। ये दो बातें मैंने की, उसके बारे में काफी कुछ अभी भी कहा जा सकता है, लेकिन समय को ख्याल में रखते हुए अब मैं सीधे तीसरी बात पर आता हूँ और वो है एम्प्लॉयमेंट की। हमने पहले बात की कुछ ये महामारी के बारे में, फिर एजुकेशन के बारे में, और अब कुछ बात करेंगे अपनी जो समस्या है एम्प्लॉयमेंट की उसके बारे में, जो कि इकोनॉमिक्स का एक बहुत ही अहम मुद्दा है। अब हम जानते हैं कि द इंडियन इकोनॉमी वॉज इन डोल्ड्रम्स मच बिफोर द होल एंडेमिक स्टार्टेड। Right from the year 2016, Indian economy had started either stagnating or looking down. We know that unemployment had also increased, and we also know that unemployment at some stage
much before the COVID problem was started, was highest in last 45 years. पिछले 45 सालों में जितना नहीं था उतना ऊंचा दर इसका परसेंटेज में बेरोजगारी का हो गया था. तो ऐसा नहीं है कि ये कोविड की वजह से ही सब बेकारी है या बेरोजगारी है, वो तो हमारे साथ पहले से लग चुकी थी. ऐसा कहिए कि महामारी का जो मार था वो तो हमारे पर पहले से था ही, मगर ये 19 की दिसंबर से जनवरी फरवरी 2020 से ये सब जो शुरू हुआ है उसके उसके असर ये हुई है कि एक तो हम गिरे हुए थे और दूसरे किसी ने आकर हमारे पर एक दूसरी लात चढ़ दी है, और ये भी ऐसी लात है कि हमें उसमें से बाहर निकलना, उसमें से खड़ा होना बहुत ही मुश्किल है. ऐसा क्यों होता है? ऐसा होता इसलिए है कि जो इकोनॉमी है वो सिर्फ इनवर्ड लुकिंग नहीं है. अभी अभी कुछ बातें चल रही है कि हम आत्मनिर्भर बनेंगे, लेकिन आत्मनिर्भर बनने की बातें तो इंदिरा गांधी के समय में भी हुई थी. शी ऑल्सो सेड दैट वी शुड बी सेल्फ रिलायंट. आप फोर्थ फायर प्लान फिफ्थ फायर प्लान देख लीजिए, तो उस जमाने में सेल्फ रिलायंस की बातें तो हुई थी, मगर वो जो सेल्फ रिलायंस था वो कुछ अलग किस्म का था. अब ग्लोबलाइजेशन के जमाने में हम सेल्फ रिलायंस की बात करते हैं, ये कुछ हजम होने वाली बात नहीं है. इट्स नॉट दैट इजी. वी आर ऑन वन हैंड ट्राइंग टू ग्लोबलाइज अवर इकोनॉमी एंड ऑन द अदर हैंड ऑल्सो ट्राइंग टू से दैट वी आर गोइंग टू बिकम सेल्फ रिलायंस. अब इसके साथ साथ बात यह आती है कि हमारी जो ये कोविड के बाद जो स्पेशली जिसको हम एम्फसाइज कह के कह सकते हैं वो कौन सी समस्याएं हुई. दो समस्याएं खड़ी हो गई. एक तो हो गई माइग्रेंट वर्कर्स. माइग्रेंट वर्कर्स इतने सारे हैं वो या तो सरकार को पता नहीं था, या तो सरकार ने कुछ बौखलाहट में कहो या कुछ कहो ये लॉकडाउन इस तरह से गिलोटिन की तरह से जैसे कि पहले फ्रांस में हुआ करता था, किसी का गला काटना हो तो ऊपर से बड़े तीक्ष्ण एक धारदार जिसको कहते हैं ऐसा गिराया जाता था, एक प्लेट गिराई जाती थी लोहे की, तो उसका गला झट से अलग हो जाता था, कट जाता था. तो इसी तरह से ये प्रिसीजन के साथ गिलोटिन कर दिया गया. लोगों को वापस जाने का टाइम भी नहीं मिला, उसके लिए सोचने का टाइम भी नहीं मिला, और ट्रेन बंद हो गई, बसेस बंद हो गई, सब चेक पॉइंट्स पर कंट्रोल कर दिए गए. तो उसकी वजह से ये हुआ कि जो हमारे माइग्रेंट्स लेबर थे उनके मन में एक डर आ गया था. अब वो कैसे भी घर जाना चाहते हैं, वो सोचते हैं कि ठीक है पैसे नहीं है तो कुछ बात नहीं, चलते चलते भी पहुंच जाए घर, घर जाके मरेंगे अगर मरना ही है तो. इफ द चॉइस इज बिटवीन डेथ एंड वेयर टू डाई इज द ऑप्शन, देन दे प्रिफर द ऑप्शन ऑफ डाइंग इन देयर होम्स. तो इतने सारे लोग निकल गए हैं, अब वो कब वापस आएंगे ये एक समस्या. अनएम्प्लॉयमेंट थी ही, उसके साथ साथ लोगों ने अपना काम धंधा छोड़ दिया है. ये बड़ी ताज्जुब की बात है कि जब अनएम्प्लॉयमेंट होती है तब लोग काम मांगते आने चाहिए, आगे आने चाहिए, बट इंस्टेड ऑफ पीपल कमिंग फॉरवर्ड एंड आस्किंग फॉर जॉब्स दे आर रनिंग अवे. एंड दिस रनिंग अवे इज नॉट concentrated only into industries. और industries में भी SMSE भी है, बड़ी industries भी है, transport भी है, construction भी है और agriculture भी है. कई मजदूर जो agriculture sector में काम करते थे वो भी छोड़ के चले गए इस वक्त जब कटाई का और दूसरी season के लिए बुलाई का काम करना था. तो अब इसका जो प्रभाव पड़ेगा वो आने वाले समय में बहुत ही बुरा होगा, बहुत ही गंभीर होगा. दूसरी तरफ ये है कि हमारी जो पढ़ी लिखी जनसंख्या है उनकी एम्प्लॉयमेंट का क्या. हमें समझ लेना चाहिए कि एम्प्लॉयमेंट इज ए स्ट्रक्चर, इज अ सिस्टम. हमारे प्रोफेसर कहा करते थे कि एम्प्लॉयमेंट इज अ फंक्शन ऑफ प्रोडक्शन. अगर उत्पाद बढ़ता है तो रोजगार बढ़ेगा. मतलब कि अगर
देश में अगर आप उत्पाद नहीं बढ़ाते हो तो वैसे ही रोजी नहीं बढ़ सकती। ठीक है, एग्रीड, मगर उसके साथ साथ समस्या है कि रोजगारी बढ़ेगी तभी तो लोगों के पास परचेसिंग पावर आएगा, परचेसिंग पावर आएगा तभी मार्केट में डिमांड का रिवाइवल होगा, डिमांड रिवाइव होगी तभी तो जो भी आपने प्रोड्यूस किया है उसकी खपत होगी। इफ यू प्रोड्यूस एंड इफ यू कैन नॉट सेल देन यू कैन नॉट कंटिन्यू द प्रोडक्शन। आप कोई भी सेक्टर में हो, अगर आपका प्रोडक्शन बिकता नहीं है तो आप उसमें सर्वाइव नहीं कर पाओगे। उसका मतलब ये हुआ कि दिस इज अ सॉर्ट ऑफ डबल एज स्वॉर्ड, कोई तलवार होती है ना, दोनों ओर से उसकी धार होती है, इधर से मारो तो भी लगती है, उधर से मारो तो भी लगती है। तो ये जो है समस्या वो टू एज स्वॉर्ड की तरह की है कि हमें एम्प्लॉयमेंट चाहिए, उसमें से प्रोडक्शन बनता है, मगर प्रोडक्शन खरीदने के लिए आमदनी भी चाहिए। तो सरकार ने सोचा है कि 20 लाख करोड़ का जो उन्होंने पैकेज दिया है उससे ये सब हो जाएगा, मगर अभी अभी जिनको इकोनॉमिक्स का नोबल इक्विवेलेंट प्राइज मिला, अभिजीत बनर्जी, उन्होंने कहा कि ये सप्लाई साइड है। उन्होंने ये कदम की प्रशंसा तो जरूर की, बट एट सेम टाइम सेड दैट दिस इज अ सप्लाई साइड मैनेजमेंट। उसका मतलब क्या हुआ? उसका मतलब ये हुआ कि सरकार फाइनेंशियल सपोर्ट दे रही है, आपके पास जो कर्जा है उसके ऊपर ब्याज नहीं मांगेंगे, ब्याज के दर कम करेंगे, ज्यादा लोन मुहैया कराएंगे, ये सब बातें हैं, इट इज अ वेरी गुड थिंग, नो डाउट अबाउट इट, बट द प्रॉब्लम इज दैट क्रिएटिंग सप्लाई डज नॉट मीन दैट डिमांड विल ऑल्सो बी देयर। इकोनॉमिक्स का एक बहुत बहुत प्राचीन एक रूल है जिसको सेज लॉ कहते हैं, वो कहता है कि सप्लाई क्रिएट्स इट्स ओन डिमांड। आप जब सप्लाई हो जाता है तो डिमांड अपने आप बन जाती है। उसका मतलब यह है कि सप्लाई के जरिए एम्प्लॉयमेंट बनता है और एम्प्लॉयमेंट इतने सारे क्षेत्रों में होता है कि हर एक के पास कुछ ना कुछ पैसे होते हैं जिससे वो कुछ ना कुछ डिमांड कर सके। ये जरूरी नहीं है कि शू फैक्ट्री में काम करने वाला सिर्फ शूज की ही डिमांड करे, या गेहूं के खेत में काम करने वाला पटाखे की डिमांड न करे, वो एक दूसरे से मिलजुल कर डिमांड का पूरा चक्र चलता है। तो इकोनॉमी को रिवाइव करने के लिए हमें डिमांड को रिवाइव करने की जरूरत है, मगर मुश्किल यहाँ पर यह है कि लोग लॉकडाउन में हैं तो डिमांड क्या करेंगे। अब लॉकडाउन में जो बैठे हुए लोग हैं वो रेस्टोरेंट में क्या जाएंगे, सिनेमा क्या देखेंगे, ट्रांसपोर्ट का क्या यूज करेंगे, पेट्रोल की क्या डिमांड करेंगे, कपड़े भी क्या खरीदेंगे। भाई हमें घर में तो रहना है, बाहर तो जाना नहीं है, तो क्या करेंगे? ज्यादा से ज्यादा आप ताश के पत्ते कुछ खरीद सकते हैं या तो चेस बोर्ड खरीद सकते हैं कि चलो भाई बैठे बैठे कुछ कैरम खेल लेंगे, और क्या आप डिमांड कर सकते हैं। तो द स्ट्रक्चर ऑफ डिमांड कैन नॉट बी रिवाइव। अगर उसको रिवाइव नहीं कर सकते हैं तो आप आत्मनिर्भर है या नहीं है उसका कोई मतलब ही नहीं रहता है। हम कहें कि हम कैरम बोर्ड बनाने में आत्मनिर्भर बन गए या ताश के पत्ते बनाने में आत्मनिर्भर हो गए, उससे क्या फायदा, उसका क्या सिग्निफिकेंस है। हमें जो बनना है वो अच्छे से मोबाइल फोन बनाने हैं, अच्छे से टीवी सेट्स बनाने हैं, अच्छी सी मोटर गाड़ियां बनानी है, अच्छे से एरोप्लेन बनाने हैं, यू नो अच्छे से सड़कें बनानी है, ब्रिजेस बनाने हैं, मगर किसी का कुछ यूज ही नहीं है, बना के क्या करोगे, घर में बैठे रहो भाई, लॉकडाउन है। तो ये जो लॉकडाउन है इज अ स्ट्रगल बिटवीन सर्वाइवल एंड एटलीस्ट ए बेटर टाइप ऑफ लाइफ और गोइंग बैक टू द टाइप ऑफ लाइफ दैट वी हैड। तो हम लॉकडाउन ज्यादा नहीं रख सकते, उसका मतलब ये हुआ। कई देशों में ये देखा है उन्होंने, जैसे कि इटली में भी हुआ, काफी लोग मर गए, अमेरिका में भी आप देखो 1 लाख से ज्यादा तो ऑलरेडी मर गए हैं, फिर भी बहुत ही कम लॉकडाउन होता है, लोग बाहर निकलते हैं, अपना काम करते हैं, इन्फेक्टेड हो जाते हैं, मर भी जाते हैं, लेकिन कहते हैं कि नहीं इकोनॉमी तो चलती रहनी चाहिए। तो अपनी ये समस्या बहुत ही विकट है, ऐसा नहीं है कि इसका बस एक बटन दबा दो और सॉल्यूशन आ गया, या कंप्यूटर में एक प्रोग्राम डाल दो और सॉल्यूशन आ गया, ऐसा नहीं है। हर जगह का मुआवजा करना पड़ेगा,
ग्रीन स्पॉट क्या है, ऑरेंज स्पॉट क्या है, रेड जोन क्या है, और उसमें से कहां पर कैसी छोटी छोटी भी डिमांड जनरेट हो सके, प्रोडक्शन जनरेट हो सके, ये सब देखना पड़ेगा। माय फाइनल पॉइंट इज कि हम एम्प्लॉयमेंट के लिए एजुकेशन कर सकते हैं क्या? अब इन दिनों तो सबसे ज्यादा जो समस्या है वो कोविड की ट्रीटमेंट की, मेडिकल ट्रीटमेंट की है, उसमें मेडिकल एंड पैरामेडिकल स्टाफ की बहुत ही जरूरत है। हम नहीं सोच सकते इतनी ज्यादा अगर हर्ड इम्यूनिटी की जो समस्या आ जाए, जो मैंने पहले कहा कि हर्ड इम्यूनिटी हो जानी चाहिए। आप जरा सोचिए हर्ड इम्यूनिटी क्या है, बड़े मासिव प्रॉब्लम इट इज। हर्ड इम्यूनिटी तब होती है जब 80% ऑफ द पॉपुलेशन इज ऑलरेडी अफेक्टेड बाय दिस वायरस। भारत की जनसंख्या 130 करोड़, उसका 80% 80, आप 100 करोड़ मान लो तो 80 करोड़ लोगों को अगर ये हो जाए तो उसके बाद धीरे धीरे सर्वाइवल बढ़ेगा। तो तब तक पहुंचेंगे हम, इतने सारे लोगों को अगर ये हो गया तो उसके लिए मेडिकल पैरामेडिकल सर्विसेज, नर्सिंग सर्विसेज, हॉस्पिटल्स, बेड्स वगैरह कितने चाहिए? वो एक खुद ही एक बड़ी सी इंडस्ट्री बन जाने वाली है। तो ये एक समस्या बहुत है, देखें हम कैसे चलते हैं। उसके कई आयाम है और इन आयामों पर जो हमें सोचना चाहिए उसके कुछ पहलू पर मैंने कुछ प्रकाश डालने की कोशिश की है। आई होप दैट यू विल हैव मेनी क्वेश्चंस एंड आई रियली अप्रिशिएट आप लोगों ने ये जो ऑर्गेनाइज किया है उसके लिए मैं बहुत खुश हूँ, और आपको मैं बधाई भी देता हूँ और मेरा आभार भी व्यक्त करता हूँ। थैंक यू। थैंक्स अलर्ट सर। सर ने हमारे सामने 3 मेजर पॉइंट डिस्कस किए, कोविड की समस्या क्या है, शिक्षा पर क्या प्रभाव पड़ेगा और एम्प्लॉयमेंट पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। मैं युवा प्राध्यापक के गुजारिश करता हूँ कि आप इसमें बहुत सारे केस स्टडी भी कर सकते हैं कि कोविड 19 सिचुएशन के तहत जो हमें सोशल डिस्टेंस बनाए रखनी है तो हम कितने का क्लासरूम रखेंगे, कितने स्टूडेंट इसमें बिठाएंगे, इसमें टीचर क्या रिक्वायरमेंट होगी, टाइम क्या रखेंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा होना चाहिए, ये सब पॉइंट है जो हम केस स्टडी के कर सकते हैं। तो वो इसके बाद ओपन इंस्टीट्यूट का इसमें क्या रोल रहेगा, वो सब पॉइंट हमारे लिए बहुत ही मायने रखते हैं। इसके बाद सर ने एम्प्लॉयमेंट के बारे में भी बहुत कुछ बात की है कि एम्प्लॉयमेंट कैसे बढ़ाएंगे, और इसके पहले जो कोविड 19 आया इसके पहले भी हम 8.5 के एबो के इसके ज्यादा अनएम्प्लॉयमेंट रेट हमारा था, तो वो तो बढ़ के कहाँ पहुंच गया होगा अभी। तो इसके बारे में हम क्या कर सकते हैं, हमारी डिमांड स्टार्ट कैसे करें, ये सब बात हमारे लिए एक केस स्टडी के समान है। आप सब इसमें केस स्टडी कर सकते हैं। मैं फिर से आपका बहुत बहुत धन्यवाद व्यक्त करता हूँ कि सर आपने वेरियस पॉइंट एम्प्लॉयमेंट एंड एजुकेशन कोविड 19 सिचुएशन इन करंट टाइम डिस्कस किया है। आई एम वेरी अप्रिशिएट योर स्पीच, थैंक यू सर। नाउ आई विल इन्वाइट डॉक्टर तुषार आथी सर टू डिलीवर हिज स्पीच ऑन द टॉपिक। बिफोर दैट आई विल गिव ब्रीफली इंट्रोडक्शन डॉक्टर तुषार आथी सर। तुषार आथी सर हैज सर्वड एज एसोसिएट प्रोफेसर इन मेनी रेप्यूटेड इंस्टीट्यूट ऑफ गुजरात स्टेट। He has taught as different courses such as BCom, BA, MCom, MA, BBA, MBA, MSW, journalism, and many other courses. He can be termed as a lifelong teacher and academician. He has authored nearly 15 books, guidance many student, PhD students, and he is active in Gujarat Economic Association. He is regular writes articles related to economics and social issue in different paper and magazines. Now I am inviting Dr. Tushar Athi sir to deliver his speech related to the webinar topics. Welcome sir, Athi sir. મારો અવાજ સંભળાય છે? હા જી સર સંભળાય છે, ક્લિયર સંભળાય છે. ગુડ મોર્નિંગ સર. સબસે પહેલે मैं शुक्रगुजार करूंगा
वरिया आर्ट्स एंड कॉमर्स कॉलेज और एफिलिएटेड जिसके साथ है यूनिवर्सिटी महाराजा कृष्ण कुमार सी जी भावनगर यूनिवर्सिटी। हालांकि ये जो वेबिनार का माहौल बढ़ चुका है, अब तो शुरू तो नहीं हुआ ऐसा नहीं कह सकते हैं, लेकिन ये जो माहौल बढ़ चुका है उसमें एक तरीके से देखा जाए तो कम से कम इतना हुआ है कि जो लोग दिलचस्पी रखते हैं, those who are interested, those who have inclination, तो उनके लिए ये वेबिनार ने एक अच्छा प्लेटफॉर्म क्रिएट किया है ताकि हम एक दूसरे के साथ थोड़ा सा भी इंटरेक्ट कर सके। अब सबसे पहले मैं जिस विषय के लेकर बात हमें करनी है, मेरे जो खास बुजुर्ग है और वैसे मैं उनको मेरे भी गाइड समझता हूं, वैसे शुक्ल साहब ने काफी इनपुट्स जिसे हम कहते हैं एनेक्डोट्स के साथ पेश किए हैं। हालांकि उनके पास काफी तजुर्बा है, काफी अनुभव है, सिर्फ क्लास रूम में पढ़ाने का नहीं मगर उसके साथ साथ समाज के भिन्न भिन्न जगह पर जाकर वहां क्या चल रहा है और उसमें से क्या बन सकता है, क्या मिल सकता है, उसके बारे में भी उन्होंने बहुत से काम किए हैं। तो मैं उनसे भी बार बार मशवरा करके कुछ ना कुछ तो ले लिया करता हूं। अब डायरेक्ट कमिंग टू द पॉइंट, एजुकेशन एंड एम्प्लॉयमेंट अंडर पोस्ट कोविड। अब देखा जाए तो हम जिसे बेरोजगारी कहते हैं, ये अनएम्प्लॉयमेंट कोई आज की समस्या नहीं है। अनएम्प्लॉयमेंट इज नॉट ए प्रॉब्लम ऑफ टुडे ओनली। शुरू में ही एक बात कर दूं, शुक्ल साहब को तो बहुत अच्छे से पता होगा, दोज वुड बी सीनियर लाइक मी वुड ऑल्सो बी नोइंग, हमारे गुजरात में एक बहुत अच्छे होनहार संसद सभ्य थे, वे अकेले ही लड़ा करते थे। हालांकि उनकी विचारधारा थोड़ी सी स्वतंत्र पक्ष के साथ में थी, पीलू मोदी उनका नाम था, और वे शायद मेरी साल में गलती हो सकती है लेकिन 70 से 75 के बीच में वो शायद गोधरा के एमपी थे पंचमहल से। उस वक्त उन्होंने संसद में एक क्वेश्चन रखा था, हालांकि ही वॉज अ वेरी मीटी पर्सन, बहुत हंसी मजाक के आदमी थे, तो उन्होंने प्रश्न भी वैसे ही रखा था। वो डेटा लेकर गए थे और डेटा लेकर जाकर पार्लियामेंट में उन्होंने क्वेश्चन किया था कि भाई देखिए, पहली पंचवर्षीय योजना जब 1956 में पूरी हुई तब हमारी आबादी इतनी थी, इसमें से इतने लोग बेरोजगार थे, 61 में आबादी इतनी थी, बेरोजगार इतने बढ़कर हो गए, 66 में आबादी इतनी थी, बेरोजगार बढ़कर इतने हो गए। तो फिर उन्होंने प्रश्न रखा कि अगर ऐसा ही चलता रहा तो मैं प्रधानमंत्री जी से जानना चाहता हूं कि ऐसा कब होगा जब पूरा भारत देश बेरोजगार हो जाएगा। हालांकि वो विट था, रमूज था, हंसी खुशी की बात थी, लेकिन वो प्रश्न उस वक्त भी बहुत गहरा था, आज भी उतना ही गहरा है। क्योंकि अगर हम देखें तो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है, हमारा बंधारण जिसे हम कहते हैं वो कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है, मानव अधिकार की बात करें तो वो भी क्या कहते हैं कि हर एक इंसान को अपने पैर पर खड़े रहकर अपने परिवार का गुजर बसर ठीक तरीके से अच्छे मायने से कर सके, इतना उस प्रकार का काम मिलना चाहिए, इतना उसको तनख्वाह वेतन मिलना चाहिए। यह बहुत सादी सीधी बात है। हमने क्या किया, हमने क्योंकि हमारे पास इलिटरेसी बहुत थी, जब स्वतंत्रता की बात करें 1970-80 तक तो हमारे यहां लिटरेसी भी बहुत कम थी, तो हमने क्या किया कि अगर भाई हम एजुकेट करेंगे तो सबको एम्प्लॉयमेंट दे सकेंगे। मतलब कि जितना बच्चा ज्यादा पढ़ता है तो उसको उतना आमदनी मिलने का तक
जिसे हम कहते हैं आमदनी मिलने की गुंजाइश उसकी बढ़ जाती है। ठीक बात है, आज भी हम वही कर रहे हैं, इवन टुडे वी आर रिपीटिंग द सेम थिंग दैट लेट अस एड मोर एंड मोर एजुकेशन एंड लेट अस हैव बेटर एंड बेटर एम्प्लॉयमेंट। उसमें कोई दो राय नहीं है कि एजुकेशन के बगैर भी एम्प्लॉयमेंट मिल सकती है या अच्छी मिल सकती है, नहीं मिल सकती है। क्वेश्चन यह है कि इतना बड़ा राष्ट्र, हम सब जानते हैं जैसे कि शुक्ल साहब ने भी उसके बारे में ठीक से बताया, तो अभी देखिए 130 से 135 करोड़ की आबादी जिस देश की है, पूरे दुनिया की 17% से थोड़ी ज्यादा आबादी हमारे देश में है। और अगर इस आबादी को लेकर उसमें भी जिसे हम यंग पॉपुलेशन कहते हैं, करीबन 18 साल से लेकर 45-50 साल की आबादी, तो ऐसे करीब 65% लोग हैं, मतलब कि करीब 80 करोड़ लोग ऐसे हैं जो युवा भारत की पहचान है। अगर अब युवा भारत की यह पहचान है तो उसको अगर ठीक रूप से एजुकेशन के दौर में हम रख सकेंगे तो हमारा ये पहलू रहा है, हमारी ये सोच रही है कि तो उसको हम ज्यादा एम्प्लॉयमेंट दे सकते हैं। अब एजुकेशन और एम्प्लॉयमेंट की बात आती है तब मेरे पास दो ऐसी बातें जो मैं रखना चाहता हूं, हालांकि मैं जो कह रहा हूं अब वो सभी को जचे भी सही, ठीक लगे या ना सही, अल्टीमेटली दिस इज ए डेमोक्रेसी, आई ऑलवेज एग्री टू डिसएग्री। मेरा कहना ये नहीं है कि यही है, लेकिन अगर देखा जाए तो एम्प्लॉयमेंट, जैसे कि शुक्ल साहब ने भी बताया कि एम्प्लॉयमेंट इज ए फंक्शन ऑफ प्रोडक्शन, मतलब कि जिस देश में आर्थिक गतिविधियां पर्याप्त मात्रा में चलती है, ठीक रूप से चलती है, निरंतर चलती है, अच्छाई से चलती है, तो उस देश में उस मुताबिक रोजगारी की संभावनाएं बढ़ जाती है। और जब जब रोजगारी की संभावना बढ़ती है तो हालांकि कुछ देर के बाद उसमें वेतन की तनख्वाह भी संभावना बढ़ जाती है। अब अगर इसी पहलू को लेकर हम चलते हैं कि आर्थिक गतिविधियां तेज होनी चाहिए, प्रोडक्शन सिस्टम बनाए रखनी चाहिए, ये सब बातें हम कहते हैं, और दूसरी हम ये बात करते हैं कि भाई एजुकेशन का एम्प्लॉयमेंट के साथ क्या रिलेशन है। अब मैं तो हैरान हूं इस बात पर कि हमारे यूजीसी ने जब से ये नेशनल असेसमेंट और एक्रेडिटेशन, नैक जिसे हम बोलते हैं, हालांकि काफी अच्छी बातें इसमें हैं, नेक बिल्कुल जरूरी है और करना भी चाहिए, क्योंकि हर एक इंस्टीट्यूट की कुछ पहचान के लिए गुणवत्ता तो होनी चाहिए, लेट देयर बी आइडेंटिफिकेशन बाय क्वालिटी इटसेल्फ, नॉट बाय द नेम इटसेल्फ। तो इसमें कोई गलत राय नहीं, इसमें कोई दो राय नहीं है कि क्वालिटी इंप्रूवमेंट के लिए हमें काम करना है। अब देखिए बात यह है कि क्वालिटी इंप्रूवमेंट का हमें काम करना है और हम ये सोचते हैं कि उसके लिए एजुकेशन को एम्प्लॉयमेंट के साथ हम लिंक करते हैं, तो मेरा सबसे पहले तो ये मानना है, सोचना है कि हाउ कैन द एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस देमसेल्व्स जनरेट एम्प्लॉयमेंट। कोई भी शिक्षा संस्था कितनी भी अच्छी हो, कितनी भी श्रेष्ठ हो, कितनी भी हाईली क्वालिटेटिव हो, लेकिन वो अपने आप एम्प्लॉयमेंट कितनी मात्रा में और कैसे जनरेट करेंगे। हमारे पास बारी बारी से IIM और IITs के बहुत से दृष्टांत रखे जाते हैं। वी आर ऑलवेज प्रोड्यूस विथ सेवरल एग्जाम्पल्स ऑफ द लीडिंग टॉप IIM बिजनेस स्कूल्स और टेक्निकल स्कूल्स। आई डू एग्री, मेरा इसमें भी कोई विरोध नहीं, मैं ये नहीं कहना चाहता हूं कि IIM और IIT जो कर रहे हैं उसमें, लेकिन क्या आप, हम सब जानते हैं
कि हिंदुस्तान के दूर से दूर की जो एक आर्ट्स कॉलेज है, कॉमर्स कॉलेज है, साइंस कॉलेज है, और हम अब अपने स्टेट में, गुजरात स्टेट में तो हमने तय कर लिया है कि एटलीस्ट हर तहसील पे एक कॉलेज तो होनी चाहिए। अच्छी बात है, क्योंकि विद्यार्थियों, छात्र लोग ज्यादा से ज्यादा उसका ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो बढ़े, तो वो तब बढ़ सकता है कि जब उसको अपने घर के नजदीक कॉलेज की सुविधाएं मिल सकती है। आइडिया इज वेरी गुड, आदर्श बहुत अच्छा है, लेकिन जब हम तहसील में कॉलेज चलाते हैं और इवन डिस्ट्रिक्ट प्लेसेस पर अभी हम कॉलेज चलाते हैं, तो क्या हमारे पास ऐसी कोई गुंजाइश है, क्या हमारे पास ऐसी कोई स्वायत्तता है कि हम कह सकते हैं कि हमारे पास 50, 80, 200 छात्र आए हैं, उसमें से ये 50% वाले छात्र, 70% वाले छात्र बहुत अच्छे हैं, उनको चुन चुन कर हम प्रवेश देंगे, वी शैल एनरोलमेंट दीज मेरिटोरियस स्टूडेंट्स और उनको हम पढ़ाएंगे, ऐसी कोई गुंजाइश हमारी ये जो कन्वेंशनल एजुकेशन सिस्टम्स जो है, हमारी ये जो परंपरागत जो शिक्षा की प्रणाली है, उसमें क्या हमारे पास ऐसी कोई स्वायत्तता है, क्या हम यह कह सकते हैं कि भाई इकोनॉमिक्स में मैं अच्छे से अच्छे ये 10 छात्र को रखूंगा और किसी को नहीं रखूंगा, ये तो हम कर नहीं सकते। वो बात भी सही है, हेलो परसाणिया साहेब, सोसा साहेब, हाथी साहेब ने फोन करीने क्यों नहीं, इंटरनेट कनेक्टिविटी में इश्यू छे, सेशंस में इतना चार एमने फोन करो, सर आपनो अवाज नहीं आवतो, परसाणिया साहब आपनो अवाज नहीं आवतो, आप म्यूट छो, ओके, हेलो, यस, ओके ओके ओके, आथी सर ने कनेक्टिविटी में थोड़ा प्रॉब्लम हुआ है, इसलिए मैं पार्टिसिपेंट को सभी को विनती करूंगा कि वो जो विषय के रिलेटेड कोई भी प्रश्न हो आपका, तो चैट बॉक्स में लिख सकते हैं, हम इसका डिस्कस आफ्टर जो सेशन के बाद इसका डिस्कस करेंगे, तो पार्टिसिपेट अतिर शुक्ला साहब हाजर से, जो आप ले सको तो प्रश्नों हमने पूछी सको तो ऐसा, आती सर आए तब तक हम शुक्ला साहब से प्रश्नोत्तरी करेंगे, ओके जी, शुक्ला साहब आपने अनम्यूट कर दो, शुक्ला साहब आपनो माइक अनम्यूट करो, आई गया थी सर, शुक्ला साहब आपने स्क्रीन ऊपर रेड बटन असे इन्हें क्लिक करो, पॉसिबल नहीं था, अदरवाइज हूँ कर दे, आपने ज अनम्यूट करव पड़ से, आपनी स्क्रीन ऊपर लेट मी गाइड यू, आपनी स्क्रीन ऊपर त्रण बटन हे नीचे ना, आप लैपटॉप यूज करो छो, इज इट, आप माथू हलावी ने हा पड़ी सको, मोबाइल छे आपनी, मोबाइल छे, ओके, तो आप स्क्रीन ने टच करो, आपनी सामे जे कोई पण व्यक्ति देखातो होय एने टच करो, एटले नीचे त्रण बटन देखाशे आपणे, एमां एक रेड बटन हशे, એ રેડ બટન ને આપે ટચ કરવાનું છે, આવી ગયો,
Yes, sir. You are audible now. Aapno awaaz aave chhe. Yes, sir. Yes, please. Parsaniya sahib, aap handle kari lo ave. Parsaniya sahib, aap prashno, audience na prashno aap handle karva vinanti. Hello. Yes. Meanwhile, sir, ek maro prashno hu lai lo. Jo prashno hai, aapko ram lage ho to pariksha vishe thodu kaho. Ji, ji, please, please, please continue. परीक्षा विषय मैंने थोड़ी बात करी इफ यू लाइक जी जी सर यू सी हम जब ये कहते हैं कि परीक्षा ये शिक्षा की गुणवत्ता अच्छी होनी चाहिए उसको हमें सुधारना चाहिए तो उसमें भी समस्या तो ये होती है कि हम कब कहेंगे कि ये गुणवत्ता अच्छी हुई है क्वालिटी इज इम्प्रूव क्वालिटी इम्प्रूव होने का हमारा जो नापने का तरीका है वो एग्जाम के जरिए है तो एक तो हम एग्जाम की जो सिस्टम है हमारी उसको हमें जब सबसे पहले बदल देना चाहिए जैसे कि हम 10वीं या 12वीं के लिए एक स्टेट लेवल बोर्ड करते हैं तो हम यूनिवर्सिटी के पास से भी ये सब ले ले जो भी ऑटोनोमस कॉलेजेस वगैरह है वो अलग बात है बाकी के स्टूडेंट्स के लिए एक सेंट्रल एग्जामिनेशन बोर्ड यूनिवर्सिटी सेंट्रल एग्जामिनेशन बोर्ड बन जाए तो उससे कुछ यूनिफॉर्मिटी इसमें आ सकती है वरना क्या होता है कि कुछ यूनिवर्सिटीज की रेपुटेशन ऐसी होती है कि भी अगर ज्यादा नंबर चाहिए तो उस यूनिवर्सिटी में जाओ यू कैन गेट हायर मार्क्स इफ यू ज्वाइन ए पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी तो उसमें स्टैंडर्डाइजेशन नहीं रहता है उसकी जो बैकडेट उसकी जो इफेक्ट होती है वे होती है कि टीचर्स रिस्पॉन्सिबिलिटी टुवर्ड्स क्वालिटी ऑफ एजुकेशन उसमें कुछ रुकावट आ जाती है अब जब मैंने कहा कि हम ये कंट्री वाइड क्लासरूम की तरह का वीडियो प्रोग्राम या नेट के द्वारा टीचिंग कर सकते हैं तो उसका एक फायदा तो यह है कि टीचर्स जो है वो सब सबसे बेहतरीन हमें मिलेंगे नो यू ओनली हैव बेस्ट टीचर्स क्योंकि उन्हीं के हम वीडियो बनाएंगे और ऐसे अच्छे अच्छे टीचर्स के जो वीडियो बनेंगे वो क्लासरूम में पढ़ाने से हमें क्वालिटी में काफी इंप्रूवमेंट मिलेगा तो दैट इज वन थिंग दूसरी बात यह है कि एजुकेशन में अभी काफी सुधार की आवश्यकता तो है ही मगर एजुकेशन के सुधार के लिए जो पैसे चाहिए इसके लिए जो काम करना चाहिए वो नहीं होता है एक छोटा सा एग्जांपल ले लीजिए हमने ये नई जो सिस्टम है सेमेस्टर सिस्टम वो इंट्रोड्यूस तो कर दी मगर सेमेस्टर सिस्टम इज नॉट जस्ट अ मैटर ऑफ डिवाइडिंग द सिलेबस इनटू टू पार्ट्स सेमेस्टर वन एंड सेमेस्टर टू ऐसा नहीं है कि हमने लौकी बाजार से खरीदी और आधी लौकी अभी खाएंगे और दूसरा हिस्सा है वो कल खाएंगे तो हमारे दो सेमेस्टर हो गए ऐसा नहीं है उसमें कुछ ऑर्गेनिक होल होना चाहिए तो जब हम ये इस तरह के बना के ऑडियो प्रोग्राम्स वीडियो प्रोग्राम्स बना के दिखाएंगे तब उसकी काफी हम इवेल्युएशन वगैरह भी कर पाएंगे और सबसे अच्छे टीचर्स की हमें रिमार्क्स भी मिल सकेंगे तो मेरे ख्याल से ये सब चीजें करनी चाहिए फाइनली एक जो हम वो जो बात एक लाए है हाँ हाथी साहब आ गए हाँ हाथी साहब हेलो हाँ जी हाँ जी हाँ जी ओके हाँ जी ओके अरे रेडी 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 परसाणिया साहब आप मंजूरी आपो परसाणिया साहब आप हैंडल करो प्लीज एंकर कौन थे एंकर परसाणिया साहब सोसा साहब शर्मा साहब आपनो आवाज नहीं आवतो परसाणिया साहब आपनो आवाज नहीं आवतो ओके वेलकम सर आप मारो आवाज आवे छे आवे हां हां सर आवे छे आवे छे आवे चलो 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 अब हम झड़पती पूरी करू चलो लेट मी स्टार्ट शुरू करू ओके सर आज में शुक्ल साहब हम आपका शिक्षा के बारे में थोड़ा सा बात सुनेंगे हाथी साहब की बात खत्म होने के बाद आप शिक्षा के बारे में हमें थोड़ा सा ज्ञान दीजिएगा मीनवाइल एक मिनट परसाणिया साहब एक मिनट शुक्ल साहब मीनवाइल यू कैन थ्रो योर आईज ऑन योर ऑन द चैट बॉक्स में आप जो लो आपने बे त्रण सारा क्वेश्चंस छे
there are few questions, so you can look out and you can think about it. Okay. Please, sir. Please. I'm sorry to interrupt you. हेलो आदि सर प्लीज. हाँ, तुम ये बात कर रहे थे कि एजुकेशन और एम्प्लॉयमेंट को अगर साथ में रखना है तो एम्प्लॉयबिलिटी जिसे हम बोलते हैं रोजगार क्षमता बढ़ानी होगी. तो अब देखिए, पहले की एजुकेशन से ही शुरू करें तो 2018 में 218 के साल में हमारे यहाँ प्रथम नाम की एक संस्था है जो कि पूरे देश में एजुकेशन क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों का सर्वे करती है. तो उसका 218 का 2018 का जो रिपोर्ट है, एनुअल सर्वे ऑफ एजुकेशन रिपोर्ट, उसमें उन्होंने ये साफ तौर पर कहा है कि भाई हमारे देश में करीब 55% छात्र जो कि हालांकि पांचवी कक्षा में पढ़ते हैं लेकिन दूसरी कक्षा की किताब भी ठीक रूप से पढ़ नहीं पाते हैं, और ये छात्रों में से करीब 32% छात्र ऐसे हैं कि जिनको हम सिंपल मैथमेटिक्स कहते हैं, बिल्कुल प्राथमिक गणित जिसे हम कहते हैं, वो भी वो कर नहीं पाते हैं. अब देखिए, अगर ये बात चलती है जिसके हम सब एक्सपीरियंस लोग हैं, क्योंकि हमारे पास जब छात्र आते हैं तो भी हमको मालूम है कि वो कितनी हद तक इवन गुजराती भी लिख पाते हैं या क्या गलती करते हैं. अब ये बात है तो उसकी एम्प्लॉयबिलिटी बढ़ाने के लिए हमें काफी हद तक सुधार करना होगा. इट्स नॉट एन इजी टास्क. सी, हम अभी क्या कर रहे हैं, स्टूडेंट्स को एनरोल करते हैं, फिर उसको पढ़ाते हैं, कुछ अवसर के बाद जैसे कि रिचुअल्स के तौर पर ली जानी चाहिए वैसी इंटरनल एग्जाम्स लेते हैं, फिर सेमेस्टर एंड एग्जाम लेते हैं, उसका इवेल्युएशन करके उसको रिजल्ट देकर पास आउट करके प्रमोट करते हैं. ये वैसी कई साल से चल रही है, ऐसे नहीं कि ये अभी हो रहा है. लेकिन प्रॉब्लम क्या है, समस्या क्या है कि हमारे पास असल में जो होना चाहिए वो रियल असेसमेंट नहीं, और रियल असेसमेंट नहीं होने की वजह से हम जिसे बोलते हैं कि ये लोग ग्रेजुएट है, वो जब मार्केट में जाते हैं तो खुद को अपने आप को इंटरव्यू में फेस नहीं कर पाते हैं. दे आर नॉट एबल टू एपियर बिफोर द इंटरव्यू कमिटी सो कॉन्फिडेंटली. उसमें उसकी भी बहुत सी मर्यादा है, हमारी भी बहुत सी मर्यादा है. सो एजुकेशन और एम्प्लॉयमेंट को अगर लिंक करना है, वैसे फिर से दोहराता हूं कि एम्प्लॉयमेंट इज नॉट एट ऑल द टास्क ऑफ एजुकेशन इंस्टीट्यूशन. एम्प्लॉयबिलिटी इज यस, इट इज अ मस्ट ऑन द पार्ट ऑफ द एजुकेशन इंस्टीट्यूशन. हमारे पास जो छात्र आते हैं वो काफी हद तक अच्छी सी सुधार करके पढ़ाई करे, और जो भी स्किल वो एक्वायर करना चाहते, फिर चाहे वो भाषा विज्ञान की हो, फिर चाहे वो समाज विज्ञान की हो, फिर चाहे वो बेसिक साइंस की हो, और फिर चाहे वो मैनेजमेंट की हो या और किसी भी की हो, लेकिन जो भी स्किल वो एक्वायर करना चाहते हैं वो स्किल एक्वायर करें. ये हमारी उसके प्रति हमारा लगाव होना चाहिए, ये हमारी जिम्मेदारी भी रहती है. लेकिन जब छात्र तैयार करके पूरा करके हो जाए, बाद में समाज में जाए, तब उसको रोजी मिल जानी चाहिए. ये शायद गलत हमारा तरीका है, इससे कोई ये मेल जुलाव की बात नहीं है. अब देखिए, मैं इसके लिए एक दूसरे भी बात करता हूं, जैसे कि हम सब उसके लिए काफी अंतर जानते हैं कि मार्केट जो है, बाजार जो है, वो एम्प्लॉयमेंट तय करता है, मैं या आप नहीं तय कर पाते हैं. अब जब बाजार में, जैसे कि शुक्ल साहब ने ठीक से रूप से बताया, उसको मैं रिपीट तो नहीं करूंगा, लेकिन बाजार में जब मांग ही नहीं होंगी तो आपके पास टैलेंटेड कितने भी छात्र हो, उसको रोजी कैसे मिलेगी. सी, एम्प्लॉयमेंट इज नॉट मियरली द फंक्शन ऑफ एजुकेशन. अगर आप पढ़ेंगे तो आपको एम्प्लॉयमेंट मिल जाएगी,
अच्छी तनख्वाह मिलेगी, ये तो हमको दिखाया हुआ एक सपना है। समाज में हम जानते हैं फिर भी बहुत अच्छे रूप से काम कर पाते हैं और ठीक तरह उनका गुजर बसर होता है। तो यह बात हमें सोच लेनी चाहिए, तय करनी होगी कि एजुकेशन की हमारी जो सिस्टम है, अब हम चॉइस बेस क्रेडिट सिस्टम की बात करते हैं, पिछले करीब 10 साल से ज्यादा हो गया मैंने उसके बारे में जिक्र किया कई मित्रों को किया कि भाई देखिए जो कोई भी सिस्टम हम पिछले 10 साल से चला रहे हैं तो देर कैन बी मेनी स्कोप फॉर इंप्रूवमेंट एडिशंस ऑल्टरेशंस इन एनी सिस्टम। कोई भी सिस्टम 100% अपने आप फुल प्रूफ हो नहीं सकती है और किसी भी देश में नहीं हो सकती। ऐसा नहीं है कि हमारे देश में नो सिस्टम इज 100% परफेक्टली परमानेंटली वर्केबल एवर इन द हिस्ट्री ऑफ। सो इसका मतलब क्या हुआ कि हमने चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम रखी थी तब का और आज का चित्र भी हमारे पास है। पिछले 10 साल से हम छात्रों को पढ़ा रहे हैं तो क्या हम कह सकते हैं कि भाई चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम से बहुत अच्छे नतीजे आए हैं? ऐसा भी मेरा कहना नहीं है कि बहुत बुरे नतीजे आए। ये तब हम कह पाएंगे कि जब हम उसका स्टडी करेंगे। हमारे पास ऐसी कुछ मैकेनिज्म होना चाहिए, ऐसी कुछ सुविधा होनी चाहिए, व्यवस्था होनी चाहिए। यूनिवर्सिटीज है, यूनिवर्सिटीज को 10 साल जब हो गए तो व्हाई नॉट द यूनिवर्सिटीज शुड हैव देयर ओन इवैल्यूएशन सिस्टम टू गो थ्रू द एप्लीकेबिलिटी और इफेक्टिव एप्लीकेबिलिटी ऑफ द सो कॉल्ड चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम। देयर कैन बी लॉट मेनी इंप्रूवमेंट्स। मेरा कहना यह नहीं भी नहीं है कि वो पूर्ण रूप से गलत है और मैं ये भी नहीं कहना चाहता हूं कि ये पूर्ण रूप से सही है, क्योंकि मेरे पास भी खुद ऐसे स्टडी नहीं है और कई यूनिवर्सिटीज ऐसी है जिन्होंने ये पाया है कि पिछले 3-4 सालों में 5 सालों में उसके रिजल्ट्स में बहुत गिरावट आई है। तो क्यों आई है? तो ये सब हमें करना पड़ेगा तो जिसे हम एम्प्लॉयबिलिटी कहते हैं वो हम कर पाएंगे। सो रोजगारी जिसे हम बोलते हैं, एम्प्लॉयमेंट जिसे बोलते हैं, उसके लिए उसके कई पहलू होते हैं। देर आर मेनी डायमेंशंस विच हैव देयर बेयरिंग्स ऑन द इश्यू ऑफ एम्प्लॉयमेंट। तो ये सबका हमें ख्याल रखना पड़ेगा। अब हम देखिए पिछले करीब 4 महीने से ये लॉकडाउन का चक्र चल रहा है। एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन जो हमारा सरकारी पहलू है, सरकारी संस्थान है, तो उन्होंने ये कहा कि मार्च 2020 में न्यू एडिशनल एम्प्लॉयमेंट लिस्टेड, न्यू एडिशनल लिस्ट इन दी ईपीएफओ वॉज अप्रोक्सीमेटली ऑफ 4,01,000। मतलब कि मार्च 2020 में 4,01,000 नए उसमें सम्मिलित हुए। अब देखिए फरवरी 2020 में ये रेशियो 7,45,000 का था। इसका मतलब क्या हुआ कि एक ही महीने में करीब 30 दिन में ही 3,00,000 का डाउनफॉल हुआ, करीब 46% डाउनफॉल ईपीएफओ रिपोर्टेड। और 18 से 25 ईयर की जिसे हम एज वाले बोलते हैं, जिसको सबसे ज्यादा मतलब की आवश्यकता होती है, अपेक्षा होती है, दे आर ऑलवेज एक्सपीरियंस टू हैव द जॉब टू स्टे देयर बट स्टेबिलिटी। अब इनकी बात करें तो उसमें भी करीब 38% से 40% गिरावट मार्च महीने में दिखाई पड़ी है। अप्रैल की तो हम बात ही नहीं सोच सकते क्योंकि अप्रैल वॉज अ वेरी क्रिटिकल मंथ फॉर द लॉकडाउन, और हालांकि लॉकडाउन चल रहा था तो उसकी कोई गुंजाइश नहीं थी। अब हम बात करते हैं रूरल और अर्बन अनएम्प्लॉयमेंट को झांक कर देखे, तो जैसे कि शुक्ल साहब बता रहे थे कि माइग्रेंट्स की बात बहुत हावी हो गई है। सरकार ने ये जो 2,00,000 करोड़ का जो पैकेज रखा है उसमें अच्छी बात है कि हमारे वित्त मंत्री निर्मला सीतारामन जी ने 40,000 करोड़ का एक अलायदा जो
किस्म का जो फंड है वो नरेगा के लिए, महात्मा गांधी नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट गारंटी के लिए रखा, अच्छी बात है, आई डू अप्रिशिएट, इसमें कोई दो राय नहीं, लेकिन हमें उसमें जाकर देखना चाहिए कि नरेगा किस तरीके से चलता है। अब देखिए, पहले नरेगा में एक आदमी जब काम करता था तो एक दिन के उसको 182 रुपये मिलते थे, 182 रुपया, 182 रुपीस ही वॉज गेटिंग पर डे पर वर्कर। नाउ गवर्नमेंट ने उसमें बढ़ोतरी की है, गवर्नमेंट हैज इंप्रूव्ड द वेज रेट फॉर नरेगा, बट इट इज इंप्रूव्ड बाय 11%। तो उसमें अब क्या रेट है, 202 रुपया, गुजरात में शायद वो 205 रुपया है, हालांकि 200 से लेकर 205-6 रुपए वो सिमट जाता है। अब देखें कि नरेगा में एक जो मजदूर परिवार है उनके, सोच लीजिए, मान लीजिए कि दो सभ्य जो है मेंबर्स है, पति और पत्नी दोनों अगर नरेगा में मजदूरी करने के लिए जाते हैं तो उनको करीब 400 रुपए मिलते हैं। और हालांकि हम सब जानते हैं कि ऐसा तो नहीं है कि महीने में 30 दिन तो ये काम मिलने वाला है, 20-22 दिन तक मिलता है। तो इसको अगर हम देखा जाए तो 10,000 से ज्यादा उसकी आय नहीं होती है, और अगर 10,000 से ज्यादा उसकी आय नहीं होती है और अगर तीन ही आदमी का फैमिली है, फैमिली में तीन ही हम सोचे, चार भी नहीं, तो क्या हम कह सकते हैं कि भली भांति ठीक रूप से 10,000 रुपये में तीन परिवार के तीन लोगों का अच्छी तरह से ठीक रूप से गुजर बसर हो सकेगा? सो दिस इज अ रियल सीवियर इश्यू। और स्टेट्स ने तो मांग भी कर दी है, हालांकि सभी स्टेट्स ने उसमें सभी मिल गए, जो रूलिंग पार्टी के, सेंट्रली रूलिंग पार्टी के और सेंट्रली गवर्नमेंट के ओपोज पार्टी के, दोनों ने सबके साथ मिलकर कहा है कि ये जो नरेगा को जो स्कीम है उसमें ये रूरल अनएम्प्लॉयमेंट के सब जो एग्रीकल्चर वाले और जो कुछ भी उसको मिक्स कर देना चाहिए। कहां तक हो सकता है वो अलग बात है, क्योंकि उसमें टेक्निकल इश्यूज भी है। हमारे अशोक गुलाटी जैसे एक विद्वान ने तो उसके बारे में बहुत जिक्र करके लिखा है, मैं इसकी पूरी बातें अभी यहां नहीं क्योंकि हमारे पास इतना वक्त नहीं है। अब देखिए, अगर कोई एक मजदूर कोई छुटमुट पे कारखाने में काम करना चाहिए, कारखाने में काम करने के लिए जाता है, इफ ए फैक्ट्री लेबर इज देयर ही इज गोइंग टू गेट अप्रोक्सीमेटली 280 रुपीस। मतलब कि नरेगा का जो वेज रेट है और अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर के मजदूर का फैक्ट्री में जो वेज रेट है उसमें 40% से ज्यादा फर्क है। ये फासला भी बहुत ज्यादा है, कम नहीं है। तो इसको अगर देखा जाए तो वो हम कैसे पूरा कर सकेंगे और क्या कर सकेंगे? मतलब कि इवन फॉर द रूरल एम्प्लॉयमेंट वी आर नॉट हैविंग ए वेरी क्लियर, वेरी मच बेटर और सेटिस्फैक्टरी पिक्चर। अगर ग्रामीण रोजगारी को देखा जाए तो उसमें हमारे पास ऐसा कोई बहुत सुधार वाला अच्छा चित्र है ऐसा नहीं दिखाई देता है। एम्प्लॉयमेंट की जो बात है, एम्प्लॉयमेंट की बात, वो उसमें एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी अगर तो आएगी ही नहीं। सरकार की एम्प्लॉयमेंट रोजगारी नीति है वो तो आने वाली ही है। जैसे कि साहब ने एजुकेशन की बात करते वक्त बोला था कि हम ये ऑनलाइन जाएंगे, तो ऑनलाइन एजुकेशन के बारे में मैं बता दूं, अभी मिंट के यूगो ऑर्गेनाइजेशन और मिंट ने साथ में एक सर्वे करके तजुर्बा निकाला है, द रिजल्ट इज ऑलरेडी आउट। उसके मुताबिक देखा जाए तो आज तक हमारे देश में करीब 20% हाउस होल्ड ऐसे है, 20% की जिनके घर में कंप्यूटर की सुविधा है, और 24% ऐसे हैं, मतलब कि जिसके पास थोड़ी सी इंटरनेट की सुविधा है। अगर हम चाहते हैं कि ये सब जो पढ़ाई का काम है, ऑल दिस जॉब ऑफ एंटायर फंक्शनिंग ऑफ एजुकेशन वी विल नाउ टेक टू द होम बाय वे ऑफ ऑनलाइन लर्निंग, तो पहले तो ये सोचना पड़ेगा कि 80% जो कुल स्टूडेंट्स के लोग है उसमें से 80% ऐसे हैं जिनके हाउस होल्ड में ऐसी कोई सुविधा नहीं है।
उस सर्वे तो रिपोर्ट तो बहुत काफी ज्यादा है, वो बहुत अच्छी बात है उन्होंने की है। ये भी कहा है कि अगर किसी के घर में कंप्यूटर है, इसका मतलब ये नहीं कि कंप्यूटर लिटरेसी सबके पास है। अगर हम सब अच्छी तरह से जानते हैं कि शहर में भी कंप्यूटर होने के बावजूद कंप्यूटर की लिटरेसी सबके पास है, ऐसा हम पूरे विश्वास के साथ नहीं कर सकते हैं। और ये जो फासला है रूरल और अर्बन का, उसका भी बहुत फर्क पड़ने वाला है। इफ यू गो फॉर ऑनलाइन एजुकेशन देन दी एकेडमिक सपोर्ट दैट दी किड्स ऑफ द रिच फैमिलीज आर गोइंग टू हैव, जैसे कि कोई अच्छे से घर का लड़का, अच्छा मतलब कि आर्थिक रूप से साधन संपन्न घर का कोई लड़का होगा जिसके पिता की आय बहुत अच्छी है, ऐसे जो छात्र होते हैं उनके घर में भी सबसे ज्यादा जो एकेडमिक सपोर्ट का लेवल रेशियो निकाला जाए तो 61-65% तक का आया है। और जो द वेरी गो बाय डाउन, जितना हम नीचे जाएंगे तो वो काफी हद तक कम होता जाएगा, जैसे कि वो करीब 19-20% से ज्यादा नहीं होगा। तो क्या हम कह सकते हैं कि अगर हम ऑनलाइन एजुकेशन अगस्त सितंबर या अक्टूबर जब से भी करें तब ये, और अभी ये ऑनलाइन एजुकेशन करेंगे तो आज से शुरू करेंगे तो से कल से उसका क्या नतीजा हम मिलने वाला है। एक बात नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन की सरकार ने रखी है, सरकार अब ये सोच रही है, उसकी सोच बिल्कुल अच्छी है, देयर इज नथिंग रॉन्ग अबाउट द आइडियोलॉजी टुवर्ड्स व्हिच द गवर्नमेंट इज मूविंग। सरकार ये सोचती है कि स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन हम ये तय करने वाला है कि ये जो मजदूर लोग है, देहाती लोग है, उनके स्किल को बढ़ाया जाए, उसका मतलब कि उसके कौशल्य को बढ़ाया जाए ताकि वो, जैसे कि हमारे प्रधानमंत्री ने बोला है कि वो आत्मनिर्भर हो जाए। ठीक बात है, अच्छी बात है। यहां मैं हमारे अर्थशास्त्रीय केन्स उनको याद करूंगा। केन्स कहते थे कि भाई ये जो, जैसे कि शुक्ल साहब ने ये से का नियम बताया था, ये सब जो बातें वो अगर मान लीजिए कि ठीक है, अच्छी है, हो सकती है, मतलब कि अपने आप इक्विलिब्रियम समाज में आ जाएगा, मार्केट में अपने आप बाजार में संतुलन हो जाएगा, अगर ये होगा तो भी उसके लिए टाइम लगेगा, वक्त लगेगा, एंड दैट वक्त वी आर नॉट श्योर हाउ मच टाइम विल इट टेक। इसका मतलब केन्स ने क्या कहा कि इन द लॉन्ग रन वी ऑल आर गोइंग टू बी डेड, लंबे अरसों में, काफी अरसे के बाद तो हम सब गुजर जाने वाले हैं, चल बसने वाले हैं, तो व्हाट अबाउट द शॉर्ट रन, तो व्हाट अबाउट द शॉर्ट रन मींस ट्रांजिशनल पीरियड जिसे हम कहते हैं, संक्रांति काल जिसे हम कहते हैं, उसके लिए भी कुछ तो करना पड़ेगा ना। अगर आप किसी को आत्मनिर्भर बनाना चाहते हैं तो वो अपने आप आत्मनिर्भर बनने के लिए खुश है, तैयार है, बेताब है। वो भी रिजल्ट आ गया कि मिलेनियल्स में से, मतलब कि 24 से 39 साल वाले जो लोग हैं उनमें से करीब 57% ये चाहते हैं, काफी हद तक मेन लोग ये चाहते हैं कि भाई अगर हमें इंडिपेंडेंट कोई प्रोफेशन मिले या स्टार्टअप जैसा मिले तो ठीक है। ठीक बात है, लेकिन उनके लिए भी कुछ सपोर्ट तो चाहिए ना। स्टार्टअप हमारे लिए अब तो नई बात नहीं है, पिछले 5 साल से सरकार ने किए मेक इन इंडिया और स्टार्टअप, उसके लिए मुद्रा का भी प्रावधान किया गया और मुद्रा में किया हुआ ये भी आप देख सकते हैं। और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि those who will borrow to become, to start and to become independent, जैसे कि हमें आत्मनिर्भर बनना है और किसी से कर्ज करके, किसी से हम borrowing करके हम करेंगे तो उसकी भी liability बढ़ जाएगी, तो उसका क्या करेगा। मार्केट में जब तक हमें कोई ऐसा प्रावधान नहीं है, till and until we are not sure of the market, how many people will go for the borrowing? जब हमारे देश की scheduled commercial banks reverse repo rate RBI ने कम किया है, उसके बावजूद भी market में borrowing करने के बजाय वो लोग reverse repo rate के
कम होने के बावजूद भी रिजर्व बैंक ने अपनी राशियां रखने का मुनासिब मानते हैं। व्हाट डज दिस मीन कि माहौल विश्वास का नहीं है और ये सबसे बड़ी चुनौती है हमारे लिए। एम्प्लॉयमेंट की बात ऐसी नहीं है कि कल मैं पास हो गया, कल मैंने ये कोई कौशल्य पा लिया और परसों से मेरा गुजर बजर शुरू होगा। सो यू नो इसका मतलब क्या हुआ कि हमारी जो पॉलिसी है उसमें काफी हद तक हमें चेंज करना होगा। लेट अस बी वेरी क्लियर दैट वी नीड टू अंडरगो सम सिस्टमैटिक फंडामेंटल चेंजेस इन आवर एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी सो दैट इन द डेज टू कम वी कैन एश्योर द कमिंग जनरेशन दैट यस यू विल बी प्लेस्ड एट दिस। हमारा कहना ये नहीं कि सबको साल की 10 लाख तनख्वाह मिलनी चाहिए, लेकिन आज के इस इन्फ्लेशन के इंडेक्स में सबको कम से कम 5 लाख, 4 लाख, 3 लाख अगर छोड़ दे तो 3 लाख। अभी मुंबई में क्या हुआ, सब माइग्रेंट्स चले गए तो पूना का जो माइग्रेंट्स का जो लीडर है उसने सीएम को कह दिया कि यहां से अगर किसी को लेबर के रूप में लेना है या तो फिर जो माइग्रेंट से उसको बुलाएंगे तो भी आपको कम से कम, मतलब कि इंडस्ट्रीज वालों को कम से कम 3 लाख रुपए तो देने होंगे, 25,000 हर एक को। तो ये ना इसका मतलब क्या है कि एम्प्लॉयमेंट की जो बात है उसको ठीक रूप से भली भांति हमें तय करना होगा और जहां एम्प्लॉयमेंट की गुंजाइश कम मात्रा में है या ज्यादा मात्रा में है, और इसके लिए मैं बहुत लंबा नहीं बोलूंगा लेकिन मेरी राय से इस देश में सबसे बड़ी चुनौती हमारे पास मेन पावर प्लानिंग की है। अब तो 2021 की जनगणना का टाइम हो रहा है, 2011 की जनगणना के बाद हमने क्या किया और उसके पहले भी क्या किया, हम एज ग्रुप क्लासिफिकेशन करते हैं कि 0 से लेकर 6 साल के हमारे देश में इतने बच्चे हैं, 6 साल से 15 साल के बीच इतने बच्चे हैं, लेकिन ये जब बड़े होंगे तब क्या करेंगे। शुक्ल साहब को तो वो उन्होंने तो बहुत सा पढ़ाया है कि हमारे इकोनॉमिक्स में थियोडोर शुल्ज थे, 1960 के नोबेल प्राइज विनर, उन्होंने तो ह्यूमन कैपिटल इन्वेस्टमेंट की बात की थी। तो हम ये तो कुछ कर नहीं पाते। अब हमारे गुजरात में ही इस साल करीब 40,000 इंजीनियरिंग की सीट्स खाली रिक्त रही। इसका मतलब ये दो होता है, या तो ये है कि गुजरात में अब कोई इंजीनियर की जरूरत ही नहीं है तो इसके लिए इंजीनियरिंग कॉलेज बंद कर दिया जाए, और ऐसा तो नहीं हम कहते कि नहीं नहीं इंजीनियर की जरूरत है, तो इसका मतलब यह होगा कि जो जिसको हमने इंजीनियर बनाया वो काफी हद तक मार्केट में अपने आप को ठीक रूप से सेट नहीं कर पाते हैं। तो दिस इज अ वेरी सीरियस चैलेंज। इसका मतलब यह है कि हमें मेन पावर प्लानिंग की ओर बढ़ना होगा, और मेरी राय में तो सभी यूनिवर्सिटीज, गुजरात की यूनिवर्सिटी में तो मैं खास कहूंगा क्योंकि मैं हालांकि सभी यूनिवर्सिटी में घूम कर आया हूं, कि हमारे पास मैनेजमेंट के छात्र हैं, हमारे पास सोशल साइंस के छात्र हैं, हम क्यों ना उनको अप्लाइड फॉर्म में ले जाएं, हम क्यों ना ऐसे कुछ। मैं देख रहा था कि कितने अच्छे सर्वेज ये जो नेशनल कंपनीज है या कर रही है, तो उसका माइक्रो लेवल सर्वे हम भी कर पाते हैं। हमारे प्रोफेसर्स के पास टैलेंट है, हमारे छात्र को भी हमने कभी ये कहा ही नहीं है कि ऐसे कुछ सर्वे हमें भी करने चाहिए। और अगर ये हम करते रहेंगे तो करीब 2 साल 5 साल के बाद एक काफी हद तक अच्छा चित्र हो पाएगा। बेटर यह है मेरी राय से कि 2021 की जो सेंसस ऑपरेशन हो और पूर्ण हो, मार्च 21 में तो पूरा हो जाएगा, तो उस वक्त यूनिवर्सिटीज को सेंसस के पास जाकर ये कहना चाहिए कि वी आर गोइंग टू सच काइंड ऑफ द प्रोजेक्ट्स, लेट अस कोलैबोरेट विथ अस, हमारे साथ सहयोग कीजिए, और हम कह पाएंगे कि आज से 5 साल के बाद टेक्नोलॉजी में क्या होगा, आज से 5 साल के बाद इसमें क्या होगा सोशल साइंस। अगर ये हम नहीं कर पाएंगे और वैसे ही साला बढ़ाए जाएंगे स्कूल्स,
we do not doubt that we need more schools and colleges, but let us not forget, sirf sala kholne se, school kholne se, college kholne se apne aap improvement nahi hoga. To ye sabhi baaton ko meri raaye se jikr karne ki hai, in sabhi baaton ki aur gaur karna chahiye. Let us focus on all divergent issues that is centered around the education and employment, and let us bend our sinews to the task so that we can say, hame ye kehna padega, warna kya hoga. Main jab padhta tha tab bhi log kehte the apply apply but no reply. Aaj bhi wahi baat ho rahi hai. To isme agar jo kuch sudhar karna hai, to this is the task of we all. शासन को भी पहल करनी होगी, करनी ही पड़ेगी, उसमें दो राय नहीं है. समाज को भी हाथ बढ़ाना होगा. और हम जो लोग हावी करके बैठे कि हम लोग एजुकेशन की दौर संभाल रहे हैं, तो हमारी हमारे लिए यह सबसे बड़ी जिम्मेदारी भी है और हमारे लिए सबसे बड़ी चुनौती भी है. इस बात को लेकर मैं अभी विराम करता हूँ. मुझे भी ठीक लगेगा, अच्छा लगेगा, किसी के पास कोई भी प्रश्न है. I would like to welcome any questions if we have, so that we can interact better and further. Thanks a lot, sir ji. आपने बहुत सारे हमारे साथ चीफ गेस्ट वाइस चांसलर सर मुफस्सिल चावला जुड़ गए हैं. मैं इसका स्वागत करता हूँ. आपने बहुत सारे पॉइंट डिस्कस किए हैं. इसमें आर्थिक गतिविधियाँ क्या बनाए रखेंगे, एम्प्लॉयमेंट कैसे बढ़ाएंगे, एम्प्लॉयमेंट कैपेसिटी कैसे बढ़ाएंगे, रियल असेसमेंट क्या होनी चाहिए, एम्प्लॉयमेंट और एजुकेशन कैसे जोड़ा जा सकता है, इसके लिए स्किल बेस्ड एजुकेशन की आवश्यकता रहेगी, और कुटुंब की चलाने के लिए क्या राशि होनी चाहिए, एम्प्लॉयमेंट एजुकेशन ऑनलाइन एजुकेशन में क्या दिक्कत होने वाली है, इसके बारे में आपने सर प्लीज वेलकम. बाद में हम मुफस्सिल चावला सर का तीनों गेस्ट चीफ गेस्ट सुनेंगे. सर प्लीज वेलकम. अपनी बात जो परीक्षा प्रणाली के बारे में थी वो पूरी करिए. शुक्रिया सर, वेलकम. रोहित शुक्ला साहब प्लीज वेलकम. जो अपनी बात परीक्षा प्रणाली के बारे में थी वो आप पूरी करें. मेरा मेरी आवाज आती है क्या? हाँ यस सर, आ रही है. आ रही है. आपका माइक शुरू कीजिए सर. रोहित सर, हाँ ओके. अबे आवाज आवे छे? हाँ जी सर, आवे छे. एक तो बात ये थी कि ये क्वालिटी इंप्रूवमेंट की अगर हम बात करें तो उसमें चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम जो है उसको हमें ये नेट लर्निंग के जरिए कुछ आगे ले जाना पड़ेगा, क्योंकि अभी तो जो हो रहा है चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम के नाम पर उसमें से कुछ ज्यादा निकलता नहीं है. न तो बच्चों को ख्याल है कि क्या क्या चॉइसेस है, ठीक से उनको चॉइस बताए और उसका फायदा क्या है, कैसे करना है, कौन फैकल्टी होगी, ये सबसे बड़ा सवाल है. कई देहातों में तहसीलों में जो कॉलेजेस खुले हैं अब वहां पर चॉइस बेस्ड जो उनकी जो पढ़ने की इच्छा हो वो पढ़ाने के लिए कोई फैकल्टी तो होती नहीं है. इसके जरिए हम कुछ ज्यादा कर सकते हैं. ये भी है फाइनल पॉइंट
because then I would like to take the questions. मेरी राय ये है कि सरकार अनएम्प्लॉयमेंट कम करने के लिए जरा कुछ अपना जिम्मा और समझे, ये बहुत जरूरी है। अब देखिए कितने पद है वो खाली है, भारत सरकार के वैकेंसीज खाली है, कम से कम खाली वैकेंसीज तो भरिए भाई, बाकी का सब प्लानिंग करिए, जो भी करना हो मैन पावर का कीजिए, जो भी करना हो कीजिए, अगर कम से कम आपके पास जो क्लर्क की पोजीशंस खाली है, कॉलेजेस में जगह खाली है, प्यून्स की जगह भी खाली है, कितनी सारी जगह खाली है, पोस्ट में देखिए, रेलवे में देखिए, इन ईच एंड एवरी डिपार्टमेंट यू विल फाइंड दैट देयर आर थाउजेंड्स ऑफ पोजीशंस व्हिच आर वैकेंट एंड सरकार इन पोजीशंस को भरती ही नहीं है कई सालों से। ये कोविड के पहले की समस्या है। सबसे पहले तो मैं ये चाहूंगा दैट गवर्नमेंट कम्स फॉरवर्ड वेरी क्लियरली एंड स्टार्ट्स फिलिंग अप दिस पोजीशंस। दूसरी जो बात हमारे दोस्त तुषार भाई ने कही, उसमें ये जो मनरेगा की जो बात है, वो सिर्फ 100 दिन के ही मनरेगा की एम्प्लॉयमेंट देनी है, और ये जो काम करवाते हैं मनरेगा के जरिए वो तो अपना पुराना ड्राउट एंड फैमिन रिलीफ का काम है, कई सालों से अंग्रेजों के जमाने से होता रहा है कि गांव में तालाब खुदवाइए या रास्ते बनवाइए, काफी उसमें घबराबाजी भी होती है, तो कम से कम इसके जरिए आप कुछ प्रोडक्टिव काम करने की एक लिस्ट तो बनाइए। आई रिमेम्बर सिंस 1970s द गवर्नमेंट्स हैव बीन थिंकिंग ऑफ क्रिएटिंग a complete box of activities which could be taken up whenever there is a drought. ये मैं fourth finance commission की बात कर रहा हूँ, अब 15वां finance commission आ रहा है। तो ये सब बातें हमारे पास है, कोई नई बात नहीं है, लेकिन governments are not working on it. तो employment के बाद जो बहुत ही बड़ी बड़ी बातें हैं वो होती रहेगी, लेकिन कम से कम सबसे पहले हर एक डिपार्टमेंट में, हर एक कॉलेज में, हर एक स्कूल्स में जो भी जगह खाली है उनको तो भरिए। दिस वुड बी माय फर्स्ट डिमांड। थैंक यू। आई वुड नॉट लाइक टू क्वेश्चन। अगर समस्या कोई क्वेश्चन है तो मैं लेना चाहूंगा। पर्सन है सर, देयर वर टू क्वेश्चंस। ओके सर, ओके जर से पूछ सकते हैं। डॉक्टर जयबदियान इज ओवर हियर। देयर वर टू क्वेश्चंस, बे क्वेश्चंस हता। मने एक याद छे, एमा देयर वाज अ क्वेश्चन शुक्ला साहब व्हिच वाज सेइंग दैट ओपनिंग अप ऑफ इकोनॉमी विल इंक्रीज द ग्राफ ऑफ कोविड 19 पेशेंट्स डेफिनेटली राइट नाउ। इज इट एन अटैक ओवर ह्यूमैनिटी और ह्यूमन सिस्टम? दैट काइंड ऑफ क्वेश्चन वाज रिटन इन चैट बॉक्स सर। This is a very important question and I think we don't have a very clear answer to this question. हमारी समस्या ये है कि हम जीना तो चाहते हैं, लेकिन पहले आप डिफाइन करो कि हम का क्या मतलब है। इंडस्ट्रियलिस्ट को जिलाना है या लेबर को भी जीना चाहिए? अगर आप कहें कि सभी को जीना चाहिए तो गवर्नमेंट रोल उसमें आता है। गवर्नमेंट को इन सबको कुछ ना कुछ पैसे देके उनको जीने के लिए कुछ ना कुछ चीजें मुहैया करानी पड़ेगी। अगर आपने लॉकडाउन कर दिया तो कौन जिएगा? जिनके घरों में काफी चीजें भरी हुई है, जिनके पास खाने का है, जिनके पास रहने का है, ये सब चीजें जिनके पास है वो जिएंगे, जरूर जिएंगे, लेकिन बाकी के लोग क्या करेंगे? तो जो बाकी की जनसंख्या है विच इज मोर देन 50% ऑफ द पॉपुलेशन। अब ये जो अनएम्प्लॉयमेंट की बात हुई है उसके साथ जुड़ी हुई बात है गरीबी की, तो हमारी गरीबी अब बढ़कर 40% से ज्यादा हो गई है। तो ये गरीब लोग तो मरेंगे, उन लोगों को मरने से बचाना है तो उनको काम देना पड़ेगा। अब काम देने के जब आप जाओगे तो लॉकडाउन खोलना पड़ेगा, तो ये बड़ी डायलेमा है। उसमें रास्ता यूरोप के देशों ने, कुछ देशों ने निकाला है, जैसे कि स्वीडन ने निकाला है, अपने ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड ने भी अच्छी तरह से काम किया है, साउथ कोरिया ने भी किया है। वो ये है कि पीपल्स एजुकेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट। आप देखिए केरला में पहला केस आया
लेकिन बाद में कैनाडा ने बहुत अच्छी तरह से उसको कंट्रोल भी कर दिया। तो हमें ये करना चाहिए, instead of just extending the lockdown, we should try to educate the people, उनको समझाना चाहिए, volunteers होने चाहिए जो इस बात को अच्छी तरह से समझाए, और volunteers सिर्फ नाम के नहीं होने चाहिए, आप उनको कुछ पैसे दो भाई, उनको employment दो, उनको employment करो ना, लोग इतने बेकार है, youth बेकार है, तो उनको employ करके उनको काम दोगे भाई, देखो यहाँ पर आपको ये सिखाना है, ऐसे करना है, इसको monitor करना है, मगर हम ये नहीं करते, हम कहते हैं कि या तो लॉकडाउन, या तो लॉकडाउन अगर खोल दे तो मरो। This is not a very right type of approach. आप देखिए पश्चिम के कई देशों ने इसके हल निकाले हैं, हमें वहां से सीखना चाहिए। I don't think that America is a model, but Sweden, South Korea, Australia, New Zealand, अपना खुद का केरला, ये अच्छे मॉडल्स हैं, उनको देख के उनसे सीखो। Sir, there is one more question. How yes, much importance will or importance should be given to digital studies hereafter? देखिए आप डिजाइन से चाहे या ना चाहे, लेकिन डिजिटल स्टडीज आर गोइंग टू बी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इन फ्यूचर। अब मैं कई ऐसे छात्रों को जानता हूँ कि जो फिलीपींस में मेडिकल के स्टडी के लिए गए थे, वो सब वापस आ गए हैं, तो उनका क्या होगा? तो उनकी जो यूनिवर्सिटीज है वो वहां से उनको मेडिकल ये डिजिटल लेसंस देती है, उनकी बकायदा परीक्षा भी होती है। दिस एग्जाम्स आर वेरी सीरियसली टेकन। ऐसा नहीं है कि जब आप जो भी चाहिए आप किताबें खोल के रखनी है तो रखो, लेकिन क्वेश्चंस आर फॉर्म्ड इन सच अ वे, टेस्ट आर कंडक्टेड इन सच अ वे दैट योर रियल नॉलेज विल बी टेस्टेड। तो डिजिटल बहुत अच्छा है, लेकिन करने वाला कौन है, वो सिस्टम कैसी है, उसके पीछे कौन लोग है, ये सब बातें बहुत ही महत्व की है। अगर आप कहोगे नहीं नहीं हम तो हमारे वालों को ही रखेंगे और हमारी जो टीका करने वाले हैं, हमारा क्रिटिसिज्म करने वाले हैं, उनको हम नहीं रखेंगे, तो ठीक है भाई मत रखो, आप अपना चलाओ, मगर उससे इस देश का कल्याण होने वाला नहीं है, ये आपको बहुत ही अच्छी तरह से समझना चाहिए। तो वो इंडिपेंडेंट माइंड क्रिटिकल भी होते हैं, और क्रिटिसिज्म शुड ऑलवेज बी वेलकम बाय द पीपल। क्रिटिसिज्म को मुफ्त में देने को तैयार भी नहीं है, फिर भी अच्छे यहाँ पर कुछ है अच्छे लोग जो फ्रीली आपको क्रिटिसाइज करते हैं, लेकिन क्रिटिसाइज करने वालों के ऊपर हम अगर हम ये कहें कि नहीं नहीं आपने हमें क्रिटिसाइज क्यों कर दिया, तो हम आपको नहीं रखेंगे। ठीक है, आपको मुबारक है, गो अहेड, डू द थिंग्स यू लाइक, बट दैट विल नॉट सॉल्व योर प्रॉब्लम। डिजिटल एजुकेशन अगर करना है तो क्रिटिकल इवेल्युएशन, क्रिटिकल वर्क, बेस्ट एक्सपर्ट्स, ये सब बहुत जरूरी है, क्योंकि डिजिटल एजुकेशन किसी की शर्म में नहीं रहता है ना। विकिपीडिया के आर्टिकल्स होते हैं तो सारी दुनिया के लिए है, अगर आपने कुछ गलत लिखा है तो आपके कान पकड़े जाएंगे। प्लीज, थैंक यू सर, परेशानी से प्लीज हैंडल करो। ओके, थैंक यू सर, आपने बहुत सच बात बताई कि मैन पावर होना चाहिए और मैन पावर के बिना हम क्वालिटी नहीं अप्रूव कर सकते। नाउ आई विल इनवाइट डॉक्टर वाइस चांसलर डॉक्टर चावड़ा सर टू डिलीवर हिज चीफ गेस्ट नोट। बिफोर आई वुड लाइक गिव ब्रीफली इंट्रोडक्शन ऑफ डॉक्टर चावड़ा सर। ही इज ऑन लीव फ्रॉम हिज पोजिशन ऑफ प्रिंसिपल एंड हेड ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ एल डी आल कॉलेज एंड कोऑर्डिनेटर ऑफ इंदिरा गांधी नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी एंड बाबा साहेब आंबेडकर ओपन यूनिवर्सिटी। ड्यूरिंग हिज टेन्योर कॉलेज रिसीव नेक ए ग्रेड एक्रेडिटेशन एंड शूड अमोंग द टॉप रैंकिंग आर्ट्स कॉलेज इन इंडिया। एलोंग विद टीचिंग एक्सपीरियंस ऑफ ओवर 28 ईयर्स ही हैज ऑल्सो सर्वड एज डीन फैकल्टी ऑफ आर्ट्स एंड चेयरमैन बोर्ड ऑफ स्टडी एट गुजरात यूनिवर्सिटी। चावड़ा सर हैज बीन एन एक्टिव एकेडमिक सेनेट एंड एग्जीक्यूटिव काउंसिल मेंबर ऑफ सर्वल यूनिवर्सिटी फॉर ओवर ए डिकेड। चावड़ा सर एज्यूम चार्ज एज वीसी वाइस चांसलर ऑफ भावनगर यूनिवर्सिटी इन मार्च 2019। अंडर हिज लीडरशिप यूनिवर्सिटी एक्सपांडेड इट्स कवरेज इन ए सस्टेनेबल वे वाइल इनहेंसिंग इक्वालिटी of SS and outcomes
quality and relevance and effective governance structure and management practices. He has contributed over 60 plus national and international research paper publication and over 15 plus books in psychology. Okay, I urge the Vice Chancellor to deliver chief guest speech. Give us welcome, sir. सर आपका माइक ऑन कर सर आप लोग माइक म्यूट गुड मॉर्निंग टू ऑल एंड वेलकम एमिनेंट स्पीकर सर प्रिंसिपल प्रोफेसर ईसी एंड ईसी मेंबर्स सेनेट मेंबर्स ऑफ दिस यूनिवर्सिटी डियर पार्टिसिपेंट्स एंड स्टूडेंट्स मैंने शुक्ला सर का व्याख्यान अटेंड किया मैं जानता हूं कि रोहित शुक्ला सर इस फील्ड में उनका सालों का एक्सपीरियंस रहा है इस आधार पर उन्होंने शिक्षा के ऊपर एम्प्लॉयबिलिटी एम्प्लॉयमेंट के ऊपर अपने विचार रखे हैं कई क्वेश्चन आए क्वेश्चन के भी जो आंसर दिए हैं मैं मानता हूं कि हमारी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स और इस वेबिनार को अटेंड करने वाले सबको मैं मानता हूं चाहे स्टूडेंट्स हो या फैकल्टी उनको फ्रूटफुल होगा दूसरे जो आज के रिसोर्स पर्सन हाथी साहब ने भी बताया कि कंप्यूटर अगर है तो कंप्यूटर होने से लिटरेसी नहीं आ जाती और कभी कभी स्वीकार भी नहीं होता अभी बीच में एमसीए भवन के द्वारा एक वेबिनार हुआ था वेबिनार में कई प्रश्न पूछे गए और सर जो रिजल्ट निकला रिजल्ट ये था एक प्रश्न था कि वे क्या ऑनलाइन क्लासरूम टीचिंग होना चाहिए या ट्रेडिशनल होना चाहिए और तीन ऑप्शन दिए गए थे एक ऑप्शन था कि क्या ट्रेडिशनल क्लासरूम टीचिंग को आप प्रेफरेंस देते हैं दूसरा ऑप्शन था कि ट्रेडिशनल टीचिंग के साथ टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होना चाहिए और तीसरा ऑप्शन था सिर्फ ऑनलाइन क्लासरूम टीचिंग तो जो आंसर मिले आंसर ये थे कि 15% पार्टिसिपेंट्स ने बताया ट्रेडिशनल को प्रेफरेंस दिया 15% ने ऑनलाइन को प्रेफरेंस दिया मैक्सिमम यानी 70% लोग ने ट्रेडिशनल क्लासरूम विथ टेक्नोलॉजी को प्रेफरेंस दिया इसका मतलब ये हुआ कि सिर्फ कंप्यूटर आ जाने से सिर्फ टेक्नोलॉजी से ये काम नहीं चलता इसके साथ ट्रेडिशनल जो क्लासरूम टीचिंग है ये भी इतना इम्पोर्टेंट है दोनों आज के रिसोर्स पर्सन ने अपने अपने विचार रखे हैं आई एक्सप्रेस माई प्लेजर टू लिसन द व्यूज ऑफ टू रिस्पेक्टेड रिसोर्स पर्सन डॉक्टर रोहित शुक्ला सर डॉक्टर हाथी सर द सब्जेक्ट एक्सपोज बाय द स्पीकर्स वॉज इन ट्यून विथ अपकमिंग इवेंट्स टू टेक प्लेस इन द नियर फ्यूचर It is rightly said that education system has to undergo fundamental changes as COVID-19 age has almost paralyzed and dislocated the overall structure of the economy. Education cannot be an exception of this change. Even the healthcare tips considered to be mandatory in all events at all places. Education system has to bring out some necessary changes. Social distancing in the ongoing education system as we have cannot be continued. Therefore, we need to restrict the intake limit for each class. Currently, government insists for approximately 150 students per class. This has to be restricted maximum up to 50. In that case, government or private institute shall have to require more teachers. Secondly, the kind of CBCS we followed till date does not hold any validity in the upcoming days. Choice is best, but how to improve is a big challenge. The other option for which government is making some efforts is the online education. Even this conventional form of education system
we have had with us IGNO U and Dr. Yes. Open University for distance learning. However, the response to this setup is not much positive. In case of online education, there are severe challenges. First is access to technical infrastructure. Even in ordinary course, we have not much satisfactory experience of internet connectivity. Second is the essential technical knowledge required by the students and by the teachers. There also prevails a large gap. Thirdly, and the most important is about the regulation and quality of the education products to be delivered to the student. As on today, we do not have any authentic record that how many number of higher education students really in practical make us of Namo tablet. The ongoing system is a cartel type of system, limited group of publishers supplying the material which is to be followed, irrespective of quality, would not that be repeated and online too. It is highly explained that employment and employability are two different things. The fundamental role of education is to instill the knowledge in the student. Education institutes can aid or improve the capability of the students. Employment, one minute. Education institute can aid or improve the capability of the students. Employment is all together a separate issue. It is through that we do experience in the labor market, meaning there is plenty of educated persons whose demand is much limited, while on the other hand, there is plenty of demand for the skilled work for which supply is the scarce. It is in this context that we need to bring out changes structurally and fundamentally, which is turn which could set the things right. There are going to be a significant transitional period. The transitional period is most critical because with all efforts, NSBC, there is bound to be considerable time to make the person skilled, during which employment would be severe problem. The facts remain is that we should focus on education through which maximum employability can be generated, and government must inject strategic finance through which production cycle tend to be continued without production. There is no possibility or employment, and without employees, there is no possibility of production. Hence, it is now high time to undergo some fundamental strategic changes, which could be in the long run set employment situation, and during transition period, government must initiate to pull on the large downtrodden. I am happy to inform that Maharaja Krishna Kumar Singh Ji Bhavnagar University organized successfully first phase of series of webinars. It's a second phase of web series. In this phase, we have organized 9 webinars. Today's webinar is a part of this series of webinars. I congratulate the organizer of this webinar, Principal Dr. Sharma Ji and his team for organizing successful webinar. Thank you. Thank you very much.
थैंक्स अ लॉट सर जी. यू आर वेरियस पॉइंट डिस्कस ऑफ रिलेटेड एजुकेशन सिस्टम इन करंट टाइम. हमें आपका मार्गदर्शन सदा के लिए मिलता रहे, ऐसी हम शुभकामनाएं रखते हैं. और हम अपने पार्टिसिपेंट को एक गुजारिश करते हैं कि एमके अपने स्क्रीन पर जो दिख रही है एमके वीओ की साइड, वो आने वाले वेबिनार और प्रोग्राम के शेड्यूल है. आप इस शेड्यूल पर जाके अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, जिसे आप आने वाले प्रोग्राम में पार्टिसिपेट हो सकते हैं. थैंक्स थैंक यू अगेन. नाउ आई इनवाइट अवर कॉलेज असिस्टेंट प्रोफेसर ऑफ सोशियोलॉजी डॉक्टर हिरेन चावला सर फॉर वोट ऑफ थैंक्स. प्लीज वेलकम डॉक्टर चावला सर. जस्ट अ मिनट परसानी साहब, दिस इंफॉर्मेशन ऑफ द वेबिनार्स आर अवेलेबल ऑन भावनगर यूनिवर्सिटी एमके भावनगर यूनिवर्सिटी वेबसाइट www.mkbhavuni.edu.in. Those participants who are interested can go over there and click the links for registration. Thank you. Over to Parsani sir. Parsani sir, please. Namaskar. Valiya Arts and Mehta Commerce College ki or se Ayojit. इस गणनीय संज्ञा के माध्यम से आयोजित इस राष्ट्रीय संगोष्ठी नेशनल वेबिनार कोविड 19 के तहत शिक्षा एवं रोजगारी का चुनौतियां. इस वेबिनार में हमारे साथ गूगल मीट, यूट्यूब चैनल एवं फेसबुक पेज के माध्यम से जुड़े हुए हमारे सभी गणमान्य अतिथि, वेबिनार के अध्यक्ष हमारे कुलपति श्री, हमारे सभी प्रवक्ता, सभी प्रतिभागियों एवं छात्रों का मैं डॉक्टर हिरेन चावड़ा अभिवादन करता हूं. सबसे पूर्व मैं धन्यवाद प्रकट करना चाहता हूं हमारे इस वेबिनार संगोष्ठी के चीफ गेस्ट अध्यक्ष महाराजा कृष्ण कुमार सिंह जी भावनगर विश्वविद्यालय के कुलगुरु प्रोफेसर डॉक्टर महिपत सिंह जी चावड़ा साहब का. इस उपक्रम के आयोजन की शुरुआत से लेकर आज तक अभी तक हमें प्रोत्साहित किया है, हमारे प्रेरणा स्रोत बने रहे हैं. और आज इस वेबिनार में उन्होंने अध्यक्षीय वक्तव्य देकर हमें और हमारे सभी प्रतिभागियों को लाभान्वित किया है. मैं हमारे कॉलेज परिवार की ओर से उनका बहुत बहुत धन्यवाद प्रकट करता हूं. साथ में आज हमारे साथ हमारे दोनों प्रवक्ता, दोनों विद्वान प्रवक्ता प्रोफेसर रोहित शुक्ला सर एवं प्रोफेसर तुषार हाथी सर, ये दोनों प्रवक्ता जब हम एक वेबिनार के बारे में सोच रहे थे तब से उसका शीर्षक की पसंदगी से लेकर कौन सा प्रवर्तमान समय में कौन सा शीर्षक रिलेवेंट रहेगा कि जिस पर सभी प्रतिभागियों को लाभान्वित हो सकेंगे, तो वहां से लेकर आज तक वो सब हमारे साथ जुड़े हुए हैं. और आज दोनों प्रवक्ताओं ने हमारे सभी प्रतिभागियों को एक ज्ञान का पात्र ही हमारे सामने ये रखा है. कई चुनौतियों के बारे में बात की है, भावी निर्देश भी हमारे सामने प्रस्तुत किया है. जो यहाँ पर जो प्रतिभागियों ने लाभ लिया है उन्हें वो काफी मदद मिलेगी. और मैं आज के कार्यक्रम में अपना माननीय वक्तव्य के हमें पूरा पढ़ने के बदल मैं इन दोनों ज्ञान सागर को वंदन के साथ धन्यवाद प्रकट करता हूं. साथ में मैं हमारे सभी प्रतिभागियों जो गुजरात से आउट ऑफ गुजरात से जुड़े हुए, देश के विभिन्न विभिन्न राज्यों से जुड़े हुए हैं, दो तीन प्रतिभागियों आउट ऑफ कंट्री से भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, इन सभी का मैं यहाँ पर धन्यवाद प्रकट करता हूं. हमारे साथ इसी विश्वविद्यालय के रजिस्ट्रार साहब डॉक्टर कौशिक भाई भट्ट साहब, डिप्यूटी रजिस्ट्रार भावेश भाई जानी साहब, डॉक्टर जयदीप सिंह डोडिया साहब, हमारे एकेडमिक काउंसिल के मेंबर, इसी मेंबर, सेनेट मेंबर, सभी का मैं हमारे साथ इस कार्यक्रम में सहभागी होने के बदल, हमें सहकार बदल मैं उनका धन्यवाद प्रकट करता हूँ. जहां से
हम ये वेबिनार का आयोजन कर रहे हैं। प्रोफेसर दिलीप बारड सर अध्यक्ष इंग्लिश डिपार्टमेंट महाराजा कृष्ण कुमार सिंह भावनगर यूनिवर्सिटी, ये पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर जो आज हम यूज कर रहे हैं उनकी बदौलत है। हमें हमारी टीम को सतत मार्गदर्शक करने के लिए हमारे साथ यहाँ पर उपस्थित है, मैं उनका तहे दिल से हार्दिक स्वागत करता हूँ, धन्यवाद प्रकट करता हूँ। जय बदियानी सर, इस पूरी प्रक्रिया को वेबिनार प्रक्रिया को कंट्रोलर के रूप में हमारे साथ जुड़े हुए हैं, हमें सतत मार्गदर्शित किया है, हमारे सतत प्रतिभागियों को मार्गदर्शित करते रहे, मैं उनका हमारे कॉलेज परिवार की ओर से धन्यवाद प्रकट करता हूँ। आज गूगल मीट के अलावा जो यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के माध्यम से हमारे साथ जो प्रतिभागी जुड़े हुए हैं, जो ब्रॉडकास्टिंग हुआ, मैं विशेष धन्यवाद प्रकट करता हूँ रौनक संघवी जो ये सभी ब्रॉडकास्टिंग सिस्टम के साथ के आप सभी के साथ हमें ये पहुंचाया है, आपको हमारे साथ जुड़े रखा है, मैं उनका तहे दिल से धन्यवाद प्रकट करता हूँ। इस वेबिनार को जिसने कवरेज दिया है वो सभी प्रिंट मीडिया एवं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के सभी पत्रकारों सभी टीमों को मैं धन्यवाद प्रकट करता हूँ। साथ में जब भी कोई कार्यक्रम होता है हमारी कॉलेज परिवार की ओर से, तो एक कॉलेज परिवार एक पूरी टीम बनकर सबके सामने ये काम करती है। तो जब हमने वेबिनार का टाइटल के विषय में ये सोचना शुरू किया, तभी से हमारे प्रिंसिपल साहब प्रोफेसर डॉक्टर सुनील शर्मा साहब ने हमें मार्गदर्शित किया पर काम भी हमारे साथ करने लगे। हमारे वाइस प्रिंसिपल प्राध्यापक अजंता बा गोहिल हमें ये प्रेरणा स्रोत हमारे साथ बने रहे, ये प्रेरणा स्रोत की बदौलत आप आज हम ये वेबिनार को सफलतापूर्वक अंत तक हम ले जा चुके हैं। हमारी पूरी टीम यहाँ पर हमारे साथ जुड़ी हुई है, डॉक्टर छायाबेन, डॉक्टर हर्षभाई, डॉक्टर रोहित सर, शकुंतला बेन, पार्थिबेन, रीटाबेन, प्राध्यापक पंचाल सर, डॉक्टर वीरमदेव सिंह गोहिल सर, डॉक्टर मुकेश भाई बालदिया, डॉक्टर हितेश भाई जोशी, डॉक्टर दिलीप भाई, डॉक्टर राजेश भाई सोसा, पूरी टीम एक टीम बनकर ये वेबिनार में ये सहभागी होकर ये काम किया है, मैं उन सभी का ये तहे दिल से धन्यवाद प्रकट करता हूँ। हमारे नॉन टीचिंग स्टाफ हमारे साथ जुड़े हुए वैभव मेहता, समीर जोशी, हरिभाई एवं दूसरी सभी टीम का मैं तहे दिल से स्वागत करता हूँ। अंत में जो कोई हमारे साथ इस सेमिनार में, इस वेबिनार में जो कोई भी जुड़े हुए हैं जिनका मैं यहाँ पर नामोल्लेख नहीं कर सका हूँ, उन सभी का मैं तहे दिल से धन्यवाद प्रकट करता हूँ। आप सभी का धन्यवाद। थैंक्स चावड़ा साहब, मैं सभी पार्टिसिपेंट का भी धन्यवाद करता हूँ और मैं एक माफी चाहता हूँ कि सबके प्रश्न हम का टाइम की कमी के वजह से चर्चा नहीं कर पाए। और हमारे जे चीफ गेस्ट और हमारा आइडियल समान हमारा दोनों स्पीकर्स का भी मैं तहे दिल से धन्यवाद प्रकट करता हूँ कि वो हमारे सामने आज हमारे कॉलेज के साथ जुड़े और हमें बहुत सारा ज्ञान दिया। आप सभी पार्टिसिपेंट का मैं तहे दिल से स्वागत और अभिवादन करता हूँ और यहाँ मेरी मीटिंग पूरी करने की घोषणा करता हूँ। थैंक्स ऑल ऑफ यू। एक मिनट परसनी साहब ने केवू छे? ओके चावड़ा साहब ने काई केवू छे? हां ओके वेलकम सर। एमके भावनगर यूनिवर्सिटी की ओर से फिर से एक बार शुक्ला साहब और हाथी साहब का हम धन्यवाद करते हैं। धन्यवाद सर। ओके थैंक यू सर। शुक्ला साहब आपनो माइक अनम्यूट। हाँ बराबर छे। हाँ जी प्लीज।